السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر وتمم بالخير. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. اللهم انفعنا بما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وزدنا علما. آمين يا رب العالمين. الحمد لله، اللہ کی توفیق سے آج ہم دوبارہ ملے، اس بابرکت کتاب کو سمجھنے کی کوشش کر سکیں، اور آج انشاءاللہ ہم سورہ توبہ شروع کریں گے. شروع کرنے سے پہلے اس کا تھوڑا سا بیک گراؤنڈ دیکھ لیتے ہیں. اس کی وجہ تسمیہ کیا ہے، اس کا نام کیوں توبہ رکھا گیا ہے. ویسے تو مفسرین نے اس کے کئی نام بیان کیے ہیں، لیکن زیادہ مشہور دو نام ہیں. ایک تو توبہ، جس سے بھی یہاں پہ لکھا ہوا ہے، اس لیے کہ اس میں بعض مسلمانوں کا مومنین کی توبہ قبول ہونے کا ذکر ہے، تھوڑا آگے چل کے واقعہ آئے گا. دوسرا اس کا نام براءت ہے، سورہ براءت. اور براءت کا مطلب ہوتا ہے بری، بری ہونا، بری ہونا یا بری کرنا. ٹھیک ہے، تو اس میں مشرکین کی براءت، مشرکین سے براءت کا بھی اعلان ہے. بری ہونا یعنی لا تعلق ہونا، جیسے عدالت سے کسی کو بری کیا جاتا ہے، تو اس کا کیا مطلب ہوتا ہے کہ جس کیس میں وہ پکڑا ہوا تھا بندہ، اب وہ بری ہو گیا، یعنی اس کا اس کیس سے اب اس کیس سے کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اس کو الگ کر دینا، اس کیس سے بری کر دینا، تو اس کا مطلب ہوتا ہے الگ کر دینا. تو یہاں اس سورہ میں شروع میں ہی بلکہ مشرکین سے براءت کا اعلان کیا گیا ہے، یعنی کہ مشرکین کا اب مومنین سے اور مکہ سے اور بیت اللہ سے کوئی تعلق نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو ان سے براءت کا اعلان ہے، اس وجہ سے اسے سورہ براءت بھی کہا جاتا ہے. یہ قرآن مجید کی واحد سورہ ہے جس کے شروع میں بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں ہے، نہ ہی ہم پڑھتے ہیں، نہ لکھی ہوئی ہے. اس کی بھی کئی وجوہات بیان کی گئی ہیں، لیکن زیادہ صحیح بات یہ معلوم ہوتی ہے کہ سورہ انفال اور سورہ توبہ ان دونوں میں بڑی یکسانیت ہے. جو پچھلی ہم سورہ انفال ختم کی ہم نے، تو یہ سورہ گویا اسی کا بقیہ ہے، لیکن ایک الگ سورہ کے نام سے دے دی گیا، لیکن ٹاپکس وہی ہیں، اسی کی کنٹینیویشن ہے. ایک یہ بھی ہے، لیکن دوسری بات جو میں نے پڑھی تفسیر میں وہ یہ تھی کہ چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہاں اس کے شروع میں بسم اللہ نہیں پڑھی، نہیں لکھوائی، تو اس لیے نہیں پڑھی اور لکھی جاتی. دیٹس دا مین ریزن کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ پڑھتے تھے تو اس سے پہلے بسم اللہ نہیں پڑھتے تھے، اور نہ ہی آپ نے لکھوائی جب اس کو لکھوایا گیا. تو اس لیے پھر وہ اسی طرح سے قرآن جو ہے وہ حفاظت کے ساتھ آیا، کچھ بھی اس میں ایڈ اور ڈیلیٹ نہیں کیا گیا. ٹھیک ہے، تو اس کی ریزن کہ کیوں نہیں پڑھی، کیوں نہیں لکھو، اس میں یہ بھی ہے کہ ایک جو ہے کیونکہ اس میں جو مطلب ایک دو اور جو ریزنز دی جاتی ہیں کہ چونکہ بسم اللہ الرحمن الرحیم جب ہم کہتے ہیں، اس کا مطلب ہے کہ اللہ کے نام کے ساتھ جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے. تو اب یہاں وہ تو اناؤنسمنٹ ہے اللہ کی رحمت کی بسم اللہ میں، ٹھیک ہے، لیکن یہاں پہ چونکہ برات کا اعلان ہے، یہاں پہ چونکہ اللہ تعالیٰ کا غصہ ہے، اللہ تعالیٰ مطلب کہہ رہا ہے انف از انف، رائٹ، تو اس لیے اب وہ رحمت سے شروع نہیں ہو رہی بات. رائٹ، کڈ بی اینی ریزن، بٹ دا مین ریزن جیسے میں نے کہا وہ یہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں پڑھی تو ان کو فالو کرتے ہوئے ہم بھی نہیں پڑھتے اور لکھتے ابھی جو ٹیکسٹ ہے قرآن کا اس میں. اچھا، اب یہ جیسے میں نے کہا کہ انف از انف، یا مطلب اب برات کا اعلان آ گیا کہ بہت ہو گیا، تو اس کا مطلب ہے کہ یہ بالکل آخری ٹائم کی سورہ ہے. ٹھیک ہے، مدنی سورہ ہے، جیسے آپ دیکھ رہے ہیں یہاں پہ سورہ توبہ مدنی ہے. ٹھیک ہے، تو مدینہ کے بھی آخری ٹائم میں، یعنی 9 ہجری کے بعد کی سورہ ہے یہ. 10-11 ہجری کے بالکل شروع میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا انتقال ہو گیا. ان کا ایک منٹ، سوری.
जज़ाकिल्लाह खैर फॉर वेटिंग, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुह। अच्छा तो हाँ, मैं इसका टाइम पीरियड आपको बता रही थी कि 9 हिजरी में उसके आगे पीछे ये नाजिल हुई है, ठीक है। अब इसके टॉपिक से भी हमें पता चल जाएगा। तो इसमें जो दो तीन वाकयात का जिक्र है वो 9 हिजरी के ही वाकयात हैं, ठीक है। एक तो ये कि हज जो है, जो हज के मतलब उस जैसे देखें, फतह मक्का के बाद 9 हिजरी में, फतह मक्का कब हुआ था? 8 हिजरी में, ठीक है। 8 हिजरी के एंड पे यानी रमजान में मक्का फतह हुआ। तो रमजान के बाद शवाल, जुल्कादा और जिलहिज्जा में हज आता है ना, तो जिलहिज्जा में, और ये नहीं है कि सिर्फ मुसलमान हज करते हैं, यानी इस्लाम से पहले भी हज होता था, लेकिन जाहिर है उसमें वही शिरकिया चीजें होती थी और काबा जो था उसमें बुत रखे हुए होते थे, और जो आते थे हज करने वो भी मतलब बुत परस्ती थे, और बल्कि अपने अपने फिर वो उस खुदाओं की वो उसमें इबादत करते थे, काबा का तवाफ भी करते थे, ठीक है। तो कुछ शिरकाना रसूमात के साथ हज पहले भी होता था, इवन 8 हिजरी में जब मक्का फतह हुआ, रमदान में मैंने कहा फतह हुआ, शवाल तक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहीं थे, बल्कि शवाल में एक और हुई, गजवा हुनैन हुई, उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना वापस आ गए। तो 8 हिजरी में भी हज हुआ, लेकिन बिल्कुल वही उस तरह से मुशरिकाना, क्योंकि मतलब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मक्का फतह किया तो उसके बाद 19 दिन शायद स्टे किया वहां पे और सबको माफ कर दिया, मेजोरिटी लोगों ने इस्लाम भी कबूल कर लिया, ठीक है। लेकिन आपसे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस चले गए वहां से मदीना गज़वा हुनैन के बाद। अब वो जाहिर है कोई टीचिंग्स के कैसे हज होना है क्या वो सब कुछ भी नहीं थी, तो जिन्होंने भी हज किया वो उन्हीं मुशरिकाना तरीकों पर ही किया। अब ये जो 9 हिजरी आई अगले साल, तो इसमें फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु और हजरत अली और दीगर साहबा को कुरान की या तरह काम देकर भेजा। वैसे कहते हैं कि हजरत अबू बकर को पहले भेजा रज़ियल्लाहु अन्हु, उनको लीडर बना के भेजा कि लोगों को गाइड करें हज के बारे में कैसे करना है, मनासिक किए वो सिखाने के बाद, और फिर ये आयात नाजिल हुई इसकी सूरह तौबा की कुछ, तो उसमें फिर वो आयात देकर हजरत अली को पीछे से भेजा दोबारा, ठीक है, ताकि मतलब ये मिस ना हो और आप फौरन पहुंचे और उनको सुना दें, अहकामात देकर भेजा, ठीक है, ताकि मक्के में उनका ऐलान कर दिया जाए, क्योंकि मक्के के रिलेटेड ही थे। तो उन्होंने आपसे सल्लम के मुताबिक ऐलान कर दिया कि कोई, अब क्या वो ऐलान था कि कोई भी शख्स बैतुल्ला का और यहाँ तवाफ नहीं करेगा। वो जो पहले था इस्लाम से पहले कैसे करते थे तवाफ, वो और यहाँ नंगे होकर तवाफ करते थे, और मतलब कहा जाता है कि मतलब सारे नहीं, उनको ये पता था कि हमारी जो है वो कमाई है हराम की है, तो उसके उससे कपड़े जो है बने हुए हैं वो नहीं हम यूज करेंगे, या तो वो किसी से लेके कर लेते थे कपड़े, किसी से ले लेते थे, या फिर अगर नहीं मिलते तो ऐसे ही करते थे कपड़ों का बगैर ही। खवातीन भी जो थी वो कुछ मतलब थोड़ा बहुत रख लेती थी अपने प्राइवेट पार्ट्स में, तो इस तरह ही हज होता था, क्योंकि बहुत ही बुरी बात है। तो एक तो ये सबसे पहले आया कि कोई आइंदा बैतुल्ला का औरियां तवाफ नहीं करेगा, बल्कि आइंदा से किसी मुशरिक को बैतुल्ला के हज की इजाजत ही नहीं होगी, ठीक है। सही बुखारी में ये मतलब हदीस है जिसमें आपसे ये बताया गया कि आपने पैगाम भेजा। अच्छा ना, चलें अब देखते हैं, जैसे जैसे चीजें आती जाएंगी मैं बताती जाऊंगी। देखें, बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही, कैसे शुरू हो रही है सूरह, उसी से बरात से ही शुरू हो रही है लफ्ज, और बरात लफ्ज का मैंने आपको मतलब बता दिया, यानी कि बरी होना, अलग होना, बराअतुम मिनल्लाहि व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से बराअत है, अलग होने का ऐलान है, बेजारी का ऐलान है, ये भी एक मानी इसके बरात के, एक मानी बेजारी का भी, ठीक है। और बेजारी क्या कि हम अलग हैं, बस इनफ, ये मानी है इसका। इल्लल्लज़ीना, उन लोगों के लिए, उन लोगों की तरफ, अहद तुम मिनल मुशरिकीना, मुशरिकों में से जिनके साथ तुम्हारा अहद था, ठीक है। अब इन मुशरिकों के बारे में जिनसे तुमने अहद पैमा किए, अब इसके पीछे जो थी जाहिर है मतलब उनके एग्रीमेंट्स थे, लेकिन हर दफा उनकी तरफ से एग्रीमेंट तोड़ा जाता था। अब यहाँ पे अब कहा कि अब मुसलमानों ने अगर तोड़ना है तो पहले उसका ऐलान किया है बाकायदा, और तोड़ना नहीं मतलब ये, यानी जैसे इससे पहले मैंने आपको बताया था कि फतेह मक्का की जो रीजन बनी थी
वो क्या थी, वो एक हुदैबिया पे जो ट्रीटी हुई थी, जो एक मिसाक हुआ था, वो उनकी तरफ से ही तोड़ा गया था, कुरैश की तरफ से तोड़ा गया था, जिसके नतीजे पे फिर मक्का फतह हुआ था। तो अब अगर कोई भी मतलब है जिसके साथ अभी भी है, तो अब मुसलमान, और उन्होंने मतलब तोड़ा लेकिन ऐलान उसका नहीं किया, ठीक है। तो ये एक अखलाकी चीज बताई गई है कि ऐलान किया जाए, अगर इफ यू डोंट वांट टू कैरी एनी एग्रीमेंट फर्दर, तो आप उसका ऐलान करें बाकायदा। ये देखें, ये ऐलान बरात उन मुशरिकीन के लिए था जिनसे गैर मौकत मुआहदा था या 4 महीने से कम का मुआहदा था। अच्छा, और एग्रीमेंट्स, ये अमान देना या एग्रीमेंट्स, ये इनका स्टाइल था, चलते भी रहते थे इतनी देर के लिए अमान या इस तरह से। तो अब अगर कोई ऐसे मुशरिक हैं, देखिए बाकी तो मक्का में बहुत मेजोरिटी इस्लाम कबूल कर चुकी थी फतेह मक्का के बाद, लेकिन अगर अभी भी कुछ वहां मुशरिक बाकी हैं मक्का में, और उनसे कोई यानी बगैर वक्त की पाबंदी के यानी मुद्दत मुआयन किए बगैर, अगर तो उनसे कोई किसी का भी अहद है इंडिविजुअल लेवल पर भी, या फिर 4 महीने से कम का अहद है, या जिनसे 4 महीने से ज्यादा एक खास मुद्दत तक अहद था, ठीक है, यानी मुद्दत फिक्स की हुई थी लेकिन 4 महीने से ज्यादा थी, तो सबके लिए, ठीक है, सबके लिए ये ऐलान था, लेकिन इनकी तरफ से अहद की पासदारी का एहतमाम नहीं था। यानी उनके था तो सही, यानी ज्यादा टाइम के लिए एग्रीमेंट हुआ हुआ है, लेकिन टेकिंग के लुक एट देयर प्रीवियस परफॉर्मेंस, ठीक है, तो अहद की पासदारी वो लोग नहीं करते थे। तो इन सबको 4 महीने का टाइम दिया गया, 4 महीने तक मक्का में रहने की इजाजत दी गई। इसका मतलब ये था कि इस मुद्दत के अंदर 4 महीने, और जैसे मैंने कहा ना कि मतलब जो मुशरिक रह गए थे और वो ऐसे थे, अब देखें इतनी बड़ी जो फॉरगिवनेस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दिखाई, जो सबको माफ कर दिया मक्का फतह मक्का के मौका पर, 1 साल पहले की बात है, 8 हिजरी में, इतनी बड़ी देख के, तो मतलब ये सबको समझ आनी चाहिए थी बात। अब उसके बाद भी अगर कुछ इस्लाम नहीं लाए, तो इसका मतलब है कि उनके दिल बहुत ही सख्त हैं इस्लाम के लिए, और इसका मतलब है कि वो इस्लाम के यानी दुश्मनी दिल में रखते हैं वो, ठीक है। तो कभी भी उनसे कोई भी तवक्को की जा सकती थी कि वो मुसलमानों को फिर भी नुकसान पहुंचाएंगे या फिर कोशिश करेंगे। और अगर थोड़ा सा हम आगे जाके देखें, जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई 11 हिजरी के बिल्कुल शुरू में, तो ऐसा हुआ भी, बहुत सारे कबीले थे जिन्होंने सिर्फ ऊपर ऊपर से इस्लाम कबूल किया हुआ था, वो निकलना शुरू हो गए इस्लाम से, उन्होंने छोड़ दिया इस्लाम को, जिसको हम फितना इर्तदाद कहते हैं। हजरत अबू बकर सिद्दीक खलीफा थे, और जो अच्छा कुछ ने जो था वो प्रॉफिट होने का भी दावा कर दिया, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौत हो गए हैं, तो अब जो जो है अल्लाह ने मुझे जो है वो नबूवत दी है, तो जो यानी झूठे नबूवत के जो झूठे दाई थे वो भी सामने आए। हजरत अबू बकर का जो फिर 2 साल का टाइम पीरियड था जिसमें वो खलीफा रहे, तो वो हमें बताता है कि कैसे जो है ना फिर उन्होंने 2 साल में ये सारी चीजें हैंडल की, सुभान अल्लाह, और इनको सेवियर ऑफ इस्लाम कहते हैं हजरत अबू बकर को। तो ये सुभान अल्लाह, अल्लाह को तो पहले से पता था हर चीज का ना, तो जो अभी ये इंस्ट्रक्शंस हैं वो हमें तब पता चले कि कितना हिकमत वाला फैसला था अल्लाह ताला का। तो यकीनन हर फैसला हिकमत वाला है, लेकिन मक्का के अंदर जो एक तौहीद का एक सेंटर होगा या होना चाहिए, क्योंकि वहां पे अल्लाह का घर है, वहां पे हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उसके घर को बनाया, जो कि कभी मुशरिक नहीं थे। आगे भी हम पढ़ते आए पढ़ेंगे, पीछे भी हम पढ़ चुके हैं कि मा काना मिनल मुशरिकीन। तो वहां पे शिर्क का अड्डा जो बन गया हुआ था, उसके लिए बहुत जरूरी था कि हर तरह के शिर्क और मुशरिक को वहां से निकाल दिया जाए, कि ऐसा ना हो कि कभी भी उनको दोबारा चांस मिले तो दोबारा वो उसको शिर्क का सेंटर बनाने की कोशिश करें। तो एटलीस्ट मक्का को पाक कर दिया जाए उन लोगों से, ठीक है, हरम को पाक कर दिया जाए। और ये जैसे मैंने कहा कि बाद में ये साबित हुआ कि कितना सही ये फैसला था, क्योंकि अब ये जो बाहरी कबीले हैं उन्होंने जो था ये इस्लाम से निकलना भी शुरू कर दिया, ज़कात देने से इनकार कर दिया, और नबूवत के दावेदार भी सामने आ गए, और जाहिर है फिर कुछ जो थे वो उनको फॉलो भी करने लग गए, तो ये सारी प्रॉब्लम्स बाद में आईं।
लेकिन मक्का जो था इससे महफूज रहा। अच्छा, तो इसके मुताबिक जो था कि अब 4 महीने का उनको टाइम पीरियड दिया गया है कि 4 महीने के अंदर, यानी 4 महीने हैं आपके पास, उसके बाद अगर तो वो इस्लाम कबूल कर लेंगे तो जाहिर है कि वो फिर मक्का में ही रहे, उनको कोई छोड़ने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर वो नहीं तो फिर उनको जजीरा अरब से निकल जाए, सिर्फ मक्का से नहीं, देखें यहाँ लिखा हुआ है जजीरा अरब से निकल जाए। अगर दोनों सूरतों में से वो कोई भी इख्तियार नहीं करेंगे, यानी ढिटाई से वहीं रहेंगे, ना इस्लाम कबूल किया और ना निकले, तो फिर वो हरबी काफिर शुमार होंगे, यानी जिनके खिलाफ जंग है, फिर इस तरह के काफिर शुमार होंगे, क्योंकि वो बात नहीं मान रहे, जिनसे लड़ना मुसलमानों के लिए जरूरी होगा, ताकि जजीरा अरब कुफर और शिर्क की तारीकियों से पाक साफ हो जाए। मतलब सराउंडिंग में रहे फिर भी, जो मैं अभी आपको बता रही थी कि कुछ कबाइल जो इस्लाम से निकल गए वो सराउंडिंग में फिर भी थे, अरब के सराउंडिंग्स में ही थे, लेकिन चूंकि वो मुसलमान थे ना, बाद में निकले वो, उनका जो कुफर अंदर का और शिर्क था वो बाद में सामने आया, मुनाफिक थे या नहीं, आप समझ रहे हैं। तो बहरहाल, लेकिन जो खुले काफिर और मशरक है उनको तो निकलने का हुक्म दे दिया गया। आई होप ये क्लियर हो गया होगा। अच्छा, और अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं, मैं यहाँ से 2-3 पढ़ देती हूँ और फिर हम आगे चलेंगे वहां आयत की तरफ। यानी ये मोहलत जो उनको 4 महीने की दी गई थी, ये इसलिए नहीं दी जा रही कि फिलहाल उनके खिलाफ कार्रवाई मुमकिन नहीं है या मुसलमानों के पास इतनी ताकत नहीं है, बल्कि इससे मकसद सिर्फ उनकी भलाई और खैर ख्वाही थी। के मतलब जैसे मैंने कहा ना कि ये गैर अखलाकी लगता है कि आप किसी को निकलने का टाइम दें, और मतलब निकलने का कहें और टाइम भी ना दें, ठीक है। सुभान अल्लाह, एकदम मुझे पता नहीं क्यों फेलस्तीनियन मुस्लिम्स याद आ गए फिर, कि मतलब जो उसका इसराइल का, हालांकि ये तो खैर इनका अपना इसराइल का जो है वो उनका यही प्लान है कि यहाँ से सबको निकालें, सबको खत्म करें और यहाँ पे इसराइल की पूरी रियासत कायम करें, बड़ी ग्रेटर इसराइल, ठीक है। तो इसीलिए वो बहाने बहाने से कर रहे हैं, लेकिन उनका तरीका देखे किस तरह से कर रहे हैं, वो किस तरह से मार रहे हैं और मतलब कैसे बुलडोज कर रहे हैं सब चीजें। लेकिन यहाँ पे देखें, अगर उनको निकालना है वहां से, क्योंकि दे डोंट डिजर्व टू लिव देयर, 4 महीने का पूरे अमन अमान से उनको टाइम दिया जा रहा है, ठीक है, कि 4 महीने के अंदर अपना अरेंज करें आप बाहर जहां पे भी। तो जो 4 महीने का टाइम दिया गया है वो सिर्फ खैरख्वाही की वजह से दिया गया है, ताकि जो तौबा करके मुसलमान होना चाहे उनको टाइम भी दिया गया, उनको सोचने का भी, और उन्होंने मुसलमानों का अखलाक भी देखा है, तो अगर तो अब तौबा करके मुसलमान होना चाहे तो मोस्ट वेलकम, वरना याद रखें कि तुम्हारी बाबे जो अल्लाह की तकदीर और मशीयत है उसे तुम टाल नहीं सकते, और अल्लाह की तरफ से जो मुसल्लत जिल्लत और रसवाई है उससे बच नहीं सकते। चले, अब चलते हैं वापस आयात की तरफ, देखते हैं। तो दोबारा मैं पढ़ देती हूँ कि अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से उन मुशरिकों के बारे में बरात का ऐलान है, बेजारी का ऐलान है, जिनसे कोई अहदो पैमान था, ठीक है। तो वह अहदो पैमान खत्म करने हैं। फसीहू फिल अर्दी, बस चलो फिरो फिल अर्दी जमीन में, अरबात अशहुरिन, 4 महीने, अच्छा, तो जमीन में 4 महीने चलो फिरो, वअलमू अन्नकुम गैरु मुअजिज़िल्लाह, और जान लो कि तुम अल्लाह को आजिज नहीं कर सकते, आजिज करने वाले नहीं हो, और इसलिए नहीं है कि अल्लाह आजिज आ गया तुमसे, इसलिए तुम्हें जो है वो 4 महीने का टाइम दे रहा है और अभी कुछ हो नहीं सकता तुम्हारे खिलाफ। ओके, देन इट विल वर्क। मुखजिल काफिरीन, और ये कि बेशक अल्लाह ताला काफिरों को रुसवा करने वाला है, ठीक है। यानी अब हाँ, ये क्लियर हो गई, ये तो बात पहले भी हो गई थी, ठीक है।
कि मोहलत इस वजह से नहीं है कि अल्लाह आजिज है, अभी मुसलमान जो वो कुछ कर नहीं सकते, सिर्फ उनकी भलाई के लिए है, उनको टाइम दिया गया है, उनके साथ उसने सलूक किया गया है, और अल्लाह यानी फाइनली अगर ये अपने उससे अभी भी बाज नहीं आ रहे और ढिटाई पे रहेंगे तो फिर उनको याद रखें कि अल्लाह ताला उनको रुसवा करने वाला है। वह अजान मिन अल्लाह व रसूलिही इल नासी, और अल्लाह ताला अजान का मतलब यानी एक इत्तला, जैसे अजान भी होता है तो मतलब एक अनाउंसमेंट होती है ना वो कि नमाज शुरू होने वाली है। अजान मिन अल्लाह व रसूलिही, अल्लाह और उसके रसूल की तरफ से ये अजान है, ये साफ इत्तला है, इलनासी लोगों के लिए, लोगों की तरफ, यौमल हज्जिल अकबर, हज अकबर के दिन। अब हज अकबर का क्या कॉन्सेप्ट है, जो हमने भी सुना हुआ था बचपन में कि जो जुमा के दिन अगर बाय चांस हज आ जाए तो उसको हज अकबर कहते हैं, जो कि बिल्कुल गलत कॉन्सेप्ट है। हर हज ही हज अकबर है, और उमरा जो अगर कोई करे उमरा तो उसको हज असगर कहते हैं, ठीक है। उमरा हज असगर है और हज हज अकबर होता है, क्योंकि उमरा में भी वही जो है वो तवाफ भी होता है, वो सही भी होती है, ठीक है। तो मतलब कुछ रुकन वही होते हैं, तो इसलिए वो छोटा हज होता है हज असगर, और जो है जिसमें पूरे अरकान होते हैं कुर्बानी समेत और रमी समेत, वो फिर हज अकबर होता है। तो इसलिए, और बल्कि कुछ बुक्स में ना जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 6 नबवी में, सॉरी 6 हिजरी में गए उम्रा करने के लिए, उसको भी कहीं कहीं ना हज का लफ्ज मैंने पढ़ा बुक्स में, तो अब मुझे पता चला कि अच्छा वहां पे भी क्यों हज का है, क्योंकि वो भी हज ही है लेकिन हज असगर है, उम्रा भी हज असगर है। अच्छा, तो हज अकबर के दिन, ठीक है, यानी जिस दिन ये 9 हिजरी में जब हजरत अबू बकर फिर गए हज कर मुसलमानों को लीड करते हुए हज के लिए, अन्न अल्लाह, क्या ऐलान था हज अकबर के दिन, अन्न अल्लाह बरी मिन अल मुशरिकीन, कि अल्लाह ताला बरी है, बेजार है, अलग है मुशरिकीन से, व रसूलु और उसका रसूल, फइन उसका रसूल भी बरी है, यानी कोई ताल्लुक नहीं है मुशरिकीन का ना अल्लाह से ना उसके रसूल से। अल्लाह अकबर, मतलब कितनी बड़ी बदकिस्मती है उन मुशरिकीन की कि अल्लाह ताला बरात का इजहार कर रहा है। फइन तुबतुम, बस अगर तुम तौबा कर लो, अभी भी टाइम है, टाइम दिया गया है, फइन तुबतुम, तो देखिए जिलहिज्जा में हुआ ना ये ऐलान, तो उसके बाद मुहर्रम, सफर, रबीउल अव्वल, रबीउल थानी, 4 महीने तक, ठीक है ये। और दिन कौन सा था, 10 जिलहिज्जा, तो 10 जिलहिज्जा से 10 रबीउल अव्वल 10 हिजरी के दिन तक उनके पास टाइम था, 4 महीने, ठीक है। तो इसके अंदर अंदर फाइन तुम अगर तुम तौबा कर लो, फहुवा खैरुल्लकुम, तो तुम्हारे लिए बेहतर है, वह इन तवल्लई तुम, और अगर तुम फिर जाओ यानी मत रूगरदानी करो, मत बात को सुनो और मुंह फेर लो, फालमू अन्नकुम गैर गैर मुअजिज़िल्लाह, तो जान लो कि तुम अल्लाह ताला को आजिज करने वाले नहीं हो, तुम्हारे मुंह फेर लेने से, तुम्हारे बात को ना समझने से, ना सुनने से अल्लाह ताला को कोई फर्क नहीं पड़ेगा, तुम अल्लाह को हरा नहीं सकते। वबशिरिल्लज़ीन कफरू, और बशारत दे दो उन लोगों को जिन्होंने कुफर किया, बिअज़ाबिन अलीम, दर्दनाक अज़ाब की। अल्लाह अकबर। इल्लल्लज़ीन आहदतुम मिनल मुशरिकीन, सिवाय उनके, उन मुशरिकीन के जिनसे तुम्हारा कोई माहदा हो चुका है, थुम्मा लम यंकुसूकुम शैया, और उन्होंने तुम्हें जरा सा भी नुकसान नहीं पहुंचाया, वलम युवाहिरू अलैकुम, और ना ही तुम्हारे खिलाफ, अलैकुम तुम्हारे यानी मदद की है तुम्हारे पर, तुम पर यानी तुम पर मदद करने का मतलब है तुम्हारे खिलाफ मदद करना, अहदन किसी एक के भी, ठीक है। तो फअतिम्मु इलैहिम अहदहुम इला मुद्दतिहिम, तो पूरा करो उनके अहद को उनकी मुद्दत तक। सुभान अल्लाह, हाउ ब्यूटीफुल रिलीजन इज दिस, ठीक है। जिनकी हिस्ट्री ऐसी थी मुशरिकीन की कि जो बार बार अपना वादा तोड़ते थे, उनसे कहा कि बस ठीक है 4 महीने का टाइम है, लेकिन वो लोग, वो मुशरिकीन जो जिनसे अभी तुम्हारा अहद है लेकिन उनकी हिस्ट्री में कोई ऐसी बात नहीं है कि वो मुसलमानों को नुकसान पहुंचाते हैं या वादे तोड़ते हैं, तो फिर उनको मत ये ऐलान करो, ठीक है। जितना भी वादा उनके साथ हुआ है ना तुम्हारा, साल का है, 2 साल का है, ये जितनी देर के लिए भी, उनके उनके 4 महीने वाली लिमिट उनके लिए नहीं है, जितनी देर वादा हुआ है उनको पूरा करो। और ये ऐसे लोग हैं जिन्होंने ना तो तुम्हारे वादे को तोड़ा, ना ही तुम्हारे खिलाफ किसी और की मदद की, ठीक है।
यानी और जो वादा था ना असल में वो भी इस तरह ही होता था कि जब अगर मेरे से महफूज है और मेरा कोई दुश्मन जो है वो आप पे हमला कर रहा है तो मैं उसकी मदद करूं आप पे हमला करने के लिए, तो वो तो एक ही बात होगी ना। तो इसलिए किसी की मदद भी नहीं की मुसलमानों पे हमला करने में या मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने में। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन, बेशक अल्लाह ताला मुत्तकियों से मोहब्बत करता है, मुत्तकियों को। और ये तकवा है, मुत्तकीन ये तकवा के ज्यादती ना हो किसी के साथ, अल्लाह ताला उसको पसंद करता है। फिर अगर अशहुरुल, फिर अगर गुजर जाए हुरमत वाले महीने, फ़क़तुलू, तो कत्ल करो मुशरिकीना, मुशरिकों को, हैथ वजदतुमूहुम, जहां भी तुम उनको पाओ, वख़ुज़ूहुम, और उनको पकड़ लो, वाहसुरूहुम, और उनका मुहासरा कर लो, वक़ऊदू लहुम कुल्ल मरसदिन, और उनके लिए हर घा यानी हर जगह हर घाटी में जाकर बैठो, ताक लगा के, घात लगा के। फइन ताबू, बस अगर वो तौबा कर ले, व अकामु सला, और नमाज कायम करे, व आतुज़ज़का, और ज़कात दे, फखल्लू सबीला, हम तो उनके राहें छोड़ दो। बिल्कुल वही जो मैंने पहले एक्सप्लेन कर दिया था कि 4 महीने के बाद भी जो जिनको जिनको ईमान दिया उसके बाद भी अगर ये ढिटाई से वहां रहते हैं, निकलते नहीं, बात नहीं मानते, तो फिर इस तरह करो, ठीक है, कि उनको पकड़ो, उनको कैद करो, मार दो, और उनके लिए हर घाटी में जाकर बैठो, ठीक है। और अगेन क्योंकि इसको बहुत कोट किया जाता है इस्लाम के खिलाफ, तो ये सिर्फ और सिर्फ यानी फर्दर पीस के लिए था। और अल्लाह ताला जो कि आलिमुल गैब है, जिसको पता है कि आगे क्या होने वाला है, तो वो उस पूरे एरिया को तौहीद का मरकज बनाने के लिए काम किया जा रहा है। अच्छा, तो फिर अगर वो तौबा कर ले, नमाज पढ़ने लगे, जकात, अब देखें सुबहान अल्लाह, यानी नमाज और जकात कितना इम्पोर्टेंट है कि तौबा कर ले मतलब इस्लाम कबूल कर ले, और फिर इस्लाम कबूल करना ही खाली काफी नहीं है, क्योंकि वो सिर्फ वर्बल एक एक्सप्रेशन होगा कि जुबानी तौर पे ला इलाहा इल्लल्लाह कह दिया, बट दे हैव टू प्रूव इट थ्रू सलाह एंड जकात, ठीक है, कि वो बाकायदा नमाजें पढ़नी शुरू कर दें मुसलमानों के साथ और जकात देनी शुरू कर दें, तो फिर उनके रास्ते छोड़ दो। इन अल्लाह गफूर। तो अगर आज भी कोई माशाल्लाह नमाज ही नहीं पढ़ता तो क्या वो क्या मुसलमानों में से समझा जाना चाहिए उसको? खाली मुसलमान घराने में पैदा होके और खाली जुबान से कलमा पढ़ के निजात नहीं है, ये हम सबको समझना चाहिए। कौन सी सूरह है, कोई पूछ रहे हैं? सूरह तौबा पढ़ रहे हैं ना, इसी के बारे में पूछ रहे हैं, ऊपर नजर आ रहा है ना सूरह तौबा। अच्छा, वह इन अहद मिन अल मुशरिकीन, और अगर मुशरिकों में से कोई इस्तजारा का यानी पनाह तलब करे, फअजिर हो, तो उसको पनाह दे दो, हत्ता, यहाँ तक कि यस्मा कलाम अल्लाही, यहाँ तक कि वो अल्लाह ताला का कलाम सुन ले, थुम्मा फिर अबलिगहु मामनहु, फिर पहुंचा दो उसको उसके अमन की जगह, ज़ालिका बिअन्नहुम कौमुन ला यअलमून, ये इस वजह से है कि वो ऐसी कौम है जो जानते नहीं है यानी उनको पता नहीं है। अब इससे इस आयत में मज़कूरा हरबी काफरों के बारे में एक रुख्सत दी गई है, यानी हरबी काफर कौन है, जो नहीं निकले और अब उनसे जंग डिक्लेयर हो चुकी है, ठीक है, ये वो हरबी काफिर है। अच्छा, लेकिन एक रुख्सत उनके बारे में, एक छूट उनके बारे में दी गई है कि अगर कोई काफिर पनाह तलब करे, अगर कोई काफिर पनाह तलब करे तो इसे पनाह दे दो, यानी इसे अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखो ताकि कोई मुसलमान इसे कत्ल ना करे, ठीक है, इफ दे सीक फॉर प्रोटेक्शन, ठीक है, अगर वो अमान चाहे। अभी भी देखें सुबहान अल्लाह, इससे बड़ी और नेकी क्या हो सकती है कि वो कुछ टाइम मांग ले और वो अपने अगर हिफाजत में रहना चाहे, ये नहीं हो सकता है कि पहले वो अपनी ढिटाई में थे, ठीक है, लेकिन अब अगर टाइम खत्म हो गया तो अब अगर उनको पता है कि अब हमें मारा जाएगा, लेकिन अब वो पनाह में आना चाहते हैं, तो उनको पनाह दे दो, अभी भी कहा जा रहा है उनको पनाह दे दो, ठीक है, ताकि कोई भी मुसलमान, क्योंकि पहले एक ओपन ऑर्डर तो आ गया था ना कि जहां देखो उनको कत्ल कर दो क्योंकि वो अभी उनके साथ जंग डिक्लेयर है, लेकिन अगर फिर भी कोई करे तो फिर उसको हिफाजत में ले लो, उसको अमन में ले लो ताकि कोई मुसलमान उसे कत्ल ना कर दे,
और ताकि, अच्छा फिर उसको रखो सेफ्टी से, और फिर इसकी रीजन ये भी बताई कि हो सकता है कि उसे अल्लाह की बातें सुनेगा, हत्ता यस्मा कलाम अल्लाह, यहाँ तक कि वो अल्लाह का कलाम सुन ले, हो सकता है कि उसे मौका मिले अल्लाह के कलाम को समझने का, इस्लाम को समझने का, और मुमकिन है इस तरह उसे तौबा और इस्लाम की तौफीक मिल जाए। देखिए अगेन मकसद सिर्फ यही था अल्लाह की तरफ लेकर आना, लेकिन अगर वो कलाम अल्लाह सुनने के बावजूद मुसलमान नहीं होता तो उसे उसकी जाए अमन तक पहुंचा दो। जबरदस्ती तो किसी से भी नहीं करनी, तलवार के जोर पे तो किसी से कलमा नहीं पढ़वाया गया, ठीक है। तो फिर उसे कहा गया कि जहां पे भी वो जाना चाहता है, क्योंकि पहले तो डिटाई से अड़ा हुआ था, लेकिन अब अगर वो जाना चाहता है तो उसको हिफाजत से वहां पहुंचाओ जहां वो जाना चाहता है, उसकी अमन की जगह पे। मतलब ये है कि अपनी अमान की पासदारी आखिर तक करनी है, जब तक कि वो अपने मुस्तकर यानी अपनी करार जहां भी उसको ठहरना है वहां नहीं बखरी पहुंच जाता, ठीक है। और इसकी जान की हिफाजत तुम्हारी जिम्मेदारी है। हाँ, कैफ यकून लिल मुशरिकीन अहदुन इंद अल्लाह, कैसे मुशरिकों के लिए अल्लाह के पास से कोई अहद हो सकता है, वा इंद रसूली और उसके रसूल के पास भी, इल्लल्लदीना सिवाय उनके, आहद तुम इंद मस्जिद हरामी, जिनसे तुमने मस्जिद हराम के पास अहद किया है, फमस्तकामू लकुम, बस जब तक वो तुम्हारे लिए खड़े रहें, फस्तकीमू लहुम, तो तुम भी उनके लिए खड़े रहो। अब खड़े रहने से क्या मतलब है कि जब तक वो अपना वादा निभाए तुम्हारे लिए तो तुम भी उनके लिए अपना वादा निभाओ। इन्नल्लाह युहिब्बुल मुत्तकीन, बेशक अल्लाह ताला मुत्तकियों से मोहब्बत करता है, ठीक है। अगेन तकरीबन वही बात है जो पहले हो गई है। कैफा वईयहरू, और कैसे वही यज़हरु अलैकुम, यानी कैसे उनसे जो है वो पास हो सकता है, यानी जो पहले अपने वादे तोड़ चुके हैं, अब उनसे नरमी कैसे हो सकती है या उनके वादों का एतबार कैसे किया जा सकता है। वही यज़हरु अलैकुम, और अगर वो, हालांकि अगर वो तुम पर गलबा पा ले, ला यरकुबू फीकुम इल्लम वला जिम्मा, तो वो तो बिल्कुल ख्याल नहीं रखते, लिहाज नहीं रखते तुम्हारे बारे में, ना तो किसी कराबदारी का और ना ही किसी अहदो पैमा का, ठीक है। वो ऐसे लोग हैं, यानी तुम्हें कैसे कहा जाए कि तुम अपने अहदों का पैमान करो, अहदों का पास करो, जबकि वो ऐसे लोग हैं कि अगर तुम पर गलबा पा ले तो सारी चीजें भूल जाएंगे, ना फिर उनको कोई कराबदारी, क्योंकि कराबदार भी तो थे ना मक्का के लोग, ना उनको कोई कराबदारी याद आएगी और ना ही उनको अपने अहद याद रहते हैं। यरदूनकुम बिअफवाहिहिम, वो अपने मुंहों से सिर्फ तुम्हें जो है ना वो खुश करना चाहते हैं, वता वता बकुलूबु माला, कि उनके दिल जो है वो इनकारी होते हैं, उनके दिल इनकार कर रहे होते हैं, वह अक्सर हम फासिकून, और अक्सर उनमें से फासिक है, नाफरमान है, ठीक है। जुबानों से तुम्हारे प्रचार करते हैं लेकिन दिल में उनके जो है वो खैर नहीं होती तुम्हारे लिए। इश्तरऊ बि आयातिल्लाहि समनन कलीला, उन्होंने अल्लाह की आयात को बहुत कम कीमत पर बेच दिया है। फसद्दू, यानी अल्लाह की आयात नहीं उन्होंने पकड़ी, अल्लाह की आयात को नहीं लिया, और दुनिया के जो थोड़ी देर के फायदे थे उस पे उन्होंने उनको बेच दिया, मतलब उनको सिलेक्ट कर दिया और अल्लाह की आयात को छोड़ दिया। और उन्होंने अल्लाह की राह से रोका, उसकी राह से रोका, इन्नहुम सा मा कानू यअमलून, बेशक बहुत ही बुरा है जो वो अमल करते हैं। ला यरकुबून फी मुमिनिन इल्लम वला जिम्मा, नहीं वो ख्याल रखते, लिहाज रखते किसी भी कराबदारी का, और ना ही किसी अहदो पैमान का। वह उलाइक हुमुल मुअतदून, और यही लोग हैं जो हद से बड़े हुए हैं, जो ज्यादती करते हैं हद से बड़े हुए। फइन ताबू व अकामु सलात व आतु ज़कात, बस अगर वो तौबा कर लें और नमाज कायम करें और ज़कात दें, फ इख्वानुकुम फिद दीन, तो फिर तो वो तुम्हारे दीन में भाई हैं, व नुफस्सिलुल आयाति लिक़ौमिन यअलमून, और हम जानने वाली कौम के लिए, यानी जो जो समझने की कोशिश करती है, जो जानती है, उसके लिए हम खोल खोल के आयात, नुफस्सिलु तफसील से हम आयात को उसके लिए बयान कर देते हैं उस कौम के लिए। वह इन नकसु अयमानहुम, और अगर वो तोड़ दें अपने अपने वादों को, मिम्बादी अहदीम, उनको अहद बनाने के बाद, देखें वादा और अहद
वादा तो वादा है जो प्रॉमिस किया, लेकिन अहद वो होता है जब वो मजबूत हो जाता है, जब वो एग्रीमेंट की शक्ल में आ जाता है, यानी काइंड ऑफ रिटर्न और विद फुल फॉर्मेलिटीज। ठीक है, तो जिन्होंने अपने अहदे पैमान को, अपनी कस्मों को, यानी अपने अपनी कस्मों को अहदो पैमान के बाद भी, उनको मजबूत करने के बाद तोड़ दिया, वतानू, और उन्होंने ताने दिए, फी दीनिकुम, तुम्हारे दीन में, ठीक है, तुम्हें तुम्हारे दीन में ताना जनी करते हैं वो, फकातिलू इम्मतल कुफर, तो फिर कुफर के सरदारों से जंग करो। क्योंकि देखें, पब्लिक जो है ना, हमेशा पब्लिक फॉल्टी नहीं होती, जो लीडर्स होते हैं ना वही गलत या सही फैसले कर रहे होते हैं, पब्लिक तो उनको फॉलो कर रही होती है। तो इसलिए फिर जो लड़ाई है ना, और इसीलिए इस्लाम में जब यानी जंग वगैरह भी है ना, तो पब्लिक को जो है नुकसान पहुंचाना बिल्कुल मना है, औरतों, बच्चों को, बूढ़ों को, जो कि लड़ने की पोजीशन में नहीं है, उनको नुकसान पहुंचाना बिल्कुल मना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो जंगी अहकामात दिए थे गजवात से पहले, वाज़े उसमें लिखा हुआ था कि जो है वो औरतों, बच्चों को कत्ल नहीं करना, बूढ़ों को कत्ल नहीं करना, रिलीजियस पीपल जो कि पॉलिटिक्स में इन्वॉल्व नहीं होते उनको कत्ल नहीं करना, अमलाक को नुकसान नहीं पहुंचाना, घरों को, ये सारी चीजें। तो हम बात कर रहे थे कि जो जो इस्लाम में जो रूल्स हैं, वो जो जंग वाले हैं, जो पॉलिटिक्स में हैं, जो लीडर्स हैं, जो लीड करते हैं, उन्हीं से जंग करने का हुक्म है। जो पब्लिक है, आवाम से कभी भी उनको नुकसान पहुंचाने की इजाजत नहीं दी गई। ठीक है, तो यहाँ पे भी देखिए इस तरह लिखा, फकातिलु आइम्मा तल कुफर, कुफर के जो इमाम है, जो सरदार है, उनसे लड़ाई करो, इन्नहुम ला ईमान लहुम, बेशक उनके लिए कोई, यानी ईमान यानी कसम, उनको कोई कसम का पास नहीं है, और ना ही फिर तुम उनके लिए रखो, लअल्लाहुम यनतहून, शायद के फिर वो बाज आ जाएं। ठीक है, जब तुम उनसे फिर अब लड़ाई करोगे तो शायद वो बाज आ जाएं अपनी बेईमानियों से, और अपने अहद तोड़ने से, और अपने मुसलमानों को नुकसान पहुंचाने से। आ ला तुकातिलूना कौमन नकसू ईमानहुम, आ ला तुकातिलूना, यानी कि फिर क्यों तैयार नहीं होते तुम लड़ने के लिए कौमन, ऐसी कौम से, नकसू ईमानहुम, जो अपने वादे तोड़ देती है, वहम्मू बी इखराज रसूली, और उन्होंने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकालने का भी इरादा किया, हम उन्होंने इरादा किया, वहम बदऊकुम अव्वल मर्रा, और खुद ही पहली बार उन्होंने तुमसे यानी छेड़खानी की, यानी जो जो वादे तोड़ने और जो लड़ने का और धोखे देने का आगाज उनकी तरफ से हुआ। ठीक है, तो मैंने जैसे बताया कि वो तो अचानक तोड़ देते थे बगैर बताए, और डायरेक्ट यानी जब वो हमला करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं, फिर पता चलता है कि अच्छा भी उन्होंने वादा तोड़ दिया, लेकिन यहाँ पे तो प्रॉपर तरीके से खत्म किया गया है अहद को। तो अल्लाह ताला आप कह रहे हैं कि जो ऐसे लोग हैं कि अपने वादे तोड़ देते हैं, और उन्होंने ही पहले छेड़खानी भी की, यानी दुश्मनी में उन्होंने पहल की, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकालने का भी इरादा किया, अतख्शौनहु, तो तुम उनसे क्यों नहीं लड़ते, क्या तुम उनसे डरते हो? सुभान अल्लाह, देखिए कितना डायरेक्ट सवाल है, अतख्शौनहु, क्या तुम उनसे डरते हो? फल्लाहु अहक्कु अन तख्शौहु, अल्लाह ज्यादा हकदार है कि उससे डरा जाए, इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम ईमान वाले हो। ठीक है, जिहाद की तरगीब दिलाई गई है मुसलमानों को, कातिलुहुम युअज्जिबहुमुल्लाह, कातिलुहुम, लड़ो उनसे। अब ये वाली आयतें जो ना, ये कोट कर करके इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश की जाती है, ये वाली मुशरिकों काफिरों को आज भी अच्छी नहीं लगती आयतें। ठीक है, वो कहते हैं देखो ये टेररिज्म, तो इस कुरान जो है ना टेररिज्म सिखाता है, ये लिखा हुआ है कि उनको कत्ल करो, उनको मारो, ये काफिरों को मारो, ये लिखा हुआ है कुरान में। अल्लाह अकबर, तो पीछे वाली पूरी हिस्ट्री कैसे छोड़ सकते हैं आप, और कौन से काफिरों को मारने के लिए कहा जा रहा है, और कौन से काफिरों को अमान दी जा रही है, लेकिन वो इस तरह जाहिर देखते नहीं है, आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट बस इतना टुकड़े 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 उठा के जो इस तरह कोट किया जाता है। तो ये हमारा फर्ज है कि हम जो है समझें अच्छी तरह, और फिर हम आगे कोशिश करें, जहां जहां तक हमारी आवाज जाती है, जहां जहां तक हमारी रेंज है, हमारा सर्कल है, उसमें ये मिसकंसेप्शन खत्म करने की। अच्छा, तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, कातिलुहुम, लड़ो उनसे,
युअज़्ज़िबहुमुल्लाह, अल्लाह उन्हें अज़ाब देगा, बिअय्दीकुम, तुम्हारे हाथों, यानी अल्लाह तुम्हारी मदद, अगर जंग की नौबत आई तो तुम मुकाबला करो, यानी जाओ बहादुरी से, अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा और अल्लाह तुम्हारे हाथों तुम्हारे जरिए से उनको अजाब देगा, यानी फतह तुम्हें देगा। वह युख्ज़ीहिम, और उन्हें रुसवा करेगा, वह यंसुरुकुम अलैहिम, और तुम्हारी मदद करेगा उन पर, यानी उनके मुकाबले में। वयशफी सुदूर कौमिम मुमिनीन, और यशफी शिफा देगा, यानी ठंडा कर देगा सीनों को मोमिन कौम के, ठीक है, और मुसलमानों के कलेजे ठंडे कर देगा। देखे यहाँ पे लिखा हुआ है कि मुसलमानों ने भी तो कितना कुछ बर्दाश्त किया ना, ठीक है, तो फिर अब जो है, यानी अगर अब लड़ो और फिर मुसलमानों के सीने ठंडे होंगे, उनके दिल ठंडे होंगे कि वो अल्लाह की मदद आएगी और वो अपने दुश्मनों को अंजाम पे पहुंचता देखेंगे। वयुज़हिब कुलूबिहिम, और उनके दिल का गम गुस्सा दूर कर देगा अल्लाह ताला मोमिनों का। वयतूबुल्लाहु अला मन यशा, और अल्लाह ताला जिसकी चाहता है तो यानी उसकी तौबा कबूल करता है, उसे यानी उसकी तरफ रहमत करता है, ठीक है, तवज्जो फरमाता है उस पे, यानी फिर उसको तौबा की तौफीक देता है और वो तौबा फिर अल्लाह ताला कबूल करेगा। वल्लाहु अलीमुन हकीम, और अल्लाह ताला खूब जानने वाला खूब हिकमत वाला है, और अल्लाह की हिकमत जो है ना, इल्म और हिकमत, सुभान अल्लाह, यही तो हर फैसले के लिए जरूरी है। अगर मुझे कुछ फैसला करना है तो मुझे पता होना चाहिए ना बैकग्राउंड क्या है, और फिर मेरे अंदर विजडम भी होनी चाहिए कि मैं उसके बारे में अब क्या फैसला करूं। तो अल्लाह में ये कामिल इल्म और हिकमत मौजूद है, तो अल्लाह ताला के सारे फैसले परफेक्ट हैं इसी वजह से। अम हसीबतुम, क्या तुमने गुमान कर लिया है, क्या तुम सोचते हो, अंतु तुरकू, कि तुम्हें छोड़ दिया जाएगा। वलम्मा यालमिल्लाहुल्लज़ीना जाहदू मिनकुम, और हालांकि अभी तक अल्लाह ताला ने तुम में से उन्हें नहीं जाना जो जिहाद करें। अब अल्लाह ने नहीं जाना का क्या मतलब है, अल्लाह तो जानता है सब कुछ, अभी हम ऊपर पढ़ के आए कि अल्लाह अलीम है, ठीक है, तो जानने का मतलब ये है अल्लाह को तो पता है, लेकिन मुसलमानों को भी दिखा दे, दूसरों को भी दिखा दे कि अच्छा कौन क्या है, ये सबके लिए क्लियर हो जाए बात। तो ये है मतलब, जब भी होता है ना कि अल्लाह जान ले, यानी अल्लाह बेसिकली उसका मतलब होता है कि अल्लाह तुम्हें दिखवा दे कि तुम में से मुजाहिद कौन है। वलम यत्तखिज़ू मिन दूनिल्लाही वला रसूलिही वलिल्मुमिनीन वलीजा, और जिन्होंने अल्लाह, यानी तुम्हें दिखा दे कि मुजाहिद कौन है, और जिन्होंने अल्लाह के और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और मोमिनों के सिवा किसी को दिली दोस्त नहीं बनाया, अल्लाह उनको भी वादे कर दे। वल्लाहु खबीरुम बिमा तअमलून, और अल्लाह ताला सब खबर रखने वाला है जो तुम अमल करते हो। मा कान लिलमुशरिकीन, अच्छा देख लेते हैं बस यहाँ पे क्या लिखा है, मतलब ये कि अल्लाह ताला को तो हर चीज का पहले से, हाँ सही, तो ये जो जिहाद का हुक्म दिया जा रहा है, अल्लाह को तो पता है कि कौन मुखलिस है, कौन कितना यानी दिल में उसका ईमान मजबूत है, अल्लाह को तो पता है, लेकिन हर शख्स देख ले और पहचान ले, इसलिए अल्लाह ताला ने ये जिहाद का हुक्म भी दिया। मा कान लिलमुशरिकीन, नहीं है मुशरिकों के लिए जायज, अमूरू, कि वो यानी उमरा करें, मसाजिद अल्लाह, अल्लाह की मस्जिदों का, या अमुरु जो है ना, एक मामारियत जो है वो आबाद करने को भी कहते हैं, ठीक है, जैसे इमारत जो लफ्ज होता है ना, वो भी वहीं से बना हुआ है कि कुछ कंस्ट्रक्ट करना, तो और फिर कंस्ट्रक्ट करना, कंस्ट्रक्ट किस लिए किया जाता है, कुछ भी, जाहिर है वहां जाने के लिए, वहां रहने के लिए, है ना, ऐसा तो इम्पॉसिबल है कि कोई बस कंस्ट्रक्ट कर दे और पूरी जिंदगी वो खाली रहे, नहीं, उसमें ही रहने ही के लिए उसको कंस्ट्रक्ट किया जाता है, किसी भी चीज को, घर को, किसी बिल्डिंग को, किसी ऑफिस को, किसी मस्जिद को, राइट, तो उसको यूज करने के लिए, तो इसलिए अच्छा, तो ये आमुरु मसाजिद अल्लाह, ही के वो अल्लाह की मस्जिदों को आबाद करें, वहां रहें, ये जायज नहीं है, ये मुशरिक इस लायक नहीं है। शाहिदीन अला, वो गवाह हैं पर, किस पर, अनफुसीम, अपने नफ्सों पर, बिलकुफरी, कुफर के साथ, यानी उनको खुद पता है कि उनके अंदर कुफर है, ठीक है, तो फिर वो मस्जिदें जो है वो प्योर अल्लाह के लिए हैं, तो उनको उस कुफर के साथ कैसे ये राइट है कि वो जाके अल्लाह की मस्जिदों को आबाद करें, क्योंकि अल्लाह की मस्जिदें अल्लाह का घर है।
और वो अपने कुफर पर खुद गवाह हैं, तो इसलिए उनके लायक नहीं है कि वो वहां पे रहें, वहां जाएं। उलाइका हबितत अमालुहुम, यही वो लोग हैं जिनके आमाल जाया हो गए। वो फिन्नार खालिदुहुम खालिदून, और वो हमेशा आग में रहेंगे। अल्लाहुम्मा ला तजअलना मिनहुम या रब्बिल आलमीन। अच्छा, और मुझे ना बस एकदम ऐसे ख्याल आ गया, मेरी एक कलीग है, वो मेरे साथ कल परसों बात कर रही थी अपने किसी रिलेटिव की, कि वो पता नहीं कितने साल सऊदीया में रह के आए हैं, इंडियन है बेसिकली वो, पता नहीं 10-12 साल सऊदीया में रहे हैं, और पूरी जिंदगी वो प्रैक्टिसिंग रहे हैं, यानी नमाज वगैरह का एहतमाम, रोजा, ये वो, अच्छे मुसलमान रहे हैं, यानी बजाहिर बजाहिर। लेकिन अब जो है, अब रिटायर्ड एज में है वो, और अब कहती हैं कि वो कह रहे हैं कि अब मैंने कुरान को अब समझना शुरू किया है, और ना कोई नमाज है ना कोई रोजा है, ये तो बस, यानी अल्लाह ने नमाज का तो जिक्र ही नहीं है, सलाह जो कहा ना, वो ये नमाज नहीं है जो मुसलमान पढ़ते हैं। अल्लाह अकबर, यानी पता नहीं वो किसके हत्थे चढ़ गए हैं, क्या हुआ उनको। तो अल्लाह अकबर, मुझे इतना अफसोस हुआ सुन के। और बल्कि वो कहते हैं कि ये मतलब अपने पूरी फैमिली को भी वो ट्राई कर रहे हैं कि उनको हिदायत पे ले आए, यानी अपने ट्रैक पे ले आए, कि मतलब तुम पता नहीं क्या पूरी जिंदगी हम लोग करते रहे, तो आओ मैं तुम्हें बताता हूँ कि क्या, आओ मेरे साथ डिस्कस करो, ठीक है। तो बहरहाल, तो यानी मैं सोच रही थी कि अल्लाह ताला ने जो हमें कहा, अब यहाँ पे आमाल जब जाया हो गए, अब अगर एंड, वो कहते हैं ना कि ऑल इज गुड दैट एंड्स, ऑल इज वेल दैट एंड्स वेल, तो हम हर वक्त, हमें क्यों खात्मा ईमान की दुआ करनी चाहिए कि या अल्लाह हमारा खात्मा ईमान पे हो। यू नेवर नो कि कब जो है शैतान उचक ले। और फिर मैं उनसे बात कर रही थी, मैंने कहा मेरा दिल चाहता है कभी बंदा रिसर्च करे ऐसे लोगों पे, और पहले भी मतलब और भी सुनने में आया है कि मतलब जो आखिरी उम्र में जाके पता नहीं उनको क्या हो जाता है। तो पता नहीं, मुझे तो मेरा ये ईमान है कि अल्लाह ताला किसी के साथ जुल्म ज्यादती नहीं करेगा, उनके दिल में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम होगी शुरू से, जो कि बजाहिर देखने में नजर नहीं आ रही, जिसकी वजह से उनके साथ ऐसा हुआ या जिसकी वजह से वो शैतान ने उनको उचक लिया। वरना सिंसियरिटी के साथ इंसान चल रहा है तो उसके दिल में हर वक्त अल्लाह का खौफ है। और शायद फिर वही बात है कि जो अगर हम कुछ नेक अमल करें भी, तो कभी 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 गुरूर नहीं आना चाहिए उस पर कि हाँ मैं तो बहुत नेक हूँ, ठीक है, और कभी बेफिक्र नहीं होना चाहिए, हर वक्त अल्लाह से डरना चाहिए, हर वक्त दुआ करनी चाहिए कि या अल्लाह जो हम अमल करते हैं इनको कबूल कर ले, या अल्लाह हमें इखलास की दौलत हमेशा नसीब फरमा, या अल्लाह हमारा खात्मा ईमान पे रख, हमेशा इसको जरूर जो है ना वो दुआओं में शामिल रखे, ताकि जो हम पूरी जिंदगी अगर कुछ नेक अमल करते भी रहे तो एंड पे जाया ना हो जाए, कहीं एंड पे ऐसा पलटा ना हमसे खा लिया जाए, या शैतान हमसे दिला ले जो हमारे सारे अमाल जाया कर दे। अल्लाह इन्नमा यअमुरु मसाजिद अल्लाही, बेशक अल्लाह ताला की मस्जिदों को तो वो आबाद करें, मन आमना बिल्लाही वल यौमिल आखिरी, के जो ईमान लाए अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर भी, व अकामस्सला और नमाज कायम करें, व आतज़्ज़का और ज़कात दें, वलम यख्शा इल्लल्लाह और अल्लाह के अलावा किसी और से ना डरें। वअसा बस अन करीब उलाइका, यही लोग हैं, अन यकूनु मिनल मुहतदीन, के वो हिदायत याफ्ता लोगों में से हो जाएं, ठीक है। तो अल्लाह ने वाज़ेह तौर पे दोनों आयतों में बता दिया कि जो मुशरिक हैं, जिनके दिल में कुफर है, अपने कुफर के शाहिद हैं, उनको कोई हक नहीं है कि अल्लाह की मस्जिदों को आबाद करें, उन पर कब्जा कर लें और दूसरों को भी ना जाने दे, जैसे आज इसराइल कर रहा है, मस्जिद अक्सा पे कब्जा करके बैठा हुआ है, मुसलमानों को नहीं जाने दे रहा, जैसे मक्का के लोगों ने उस वक्त किया था के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को निकाला और उनको उम्रे के लिए भी नहीं जाने दिया, ठीक है। उनका कोई हक नहीं है कि वो अल्लाह की मस्जिदों को आबाद करें, लेकिन अल्लाह की मस्जिदों को कौन आबाद करेंगे, जो ईमान वाले हैं, आखिरत पर ईमान रखते हैं, नमाज ज़कात का एहतमाम करते हैं और अल्लाह के अलावा किसी से नहीं डरते, उनका हक है कि वो अल्लाह की मस्जिदों को आबाद करें। और यही अल्लाह ने कहा कि यही हिदायत याफ्ता लोग हैं। अजअलतुम सिकायत अलहाज्जी व इमारत अलमस्जिद अलहरामी, क्या तुमने बना लिया है हाजियों को पानी पिलाना,
सिखाया, साकी पिलाने वाले को कहते हैं ना, तो हाज हाजी हाजी की जमा है, हाजी हज करने वाला, और उसकी जमा है हाज, या जैसे उर्दू में हम हजाज कहते हैं, हजाजे ग्राम। और मस्जिद हराम को उसको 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 आबाद करना, उसके खिदमत करना, क्या इन दोनों चीजों को तुमने बना लिया है, तुमने कर लिया है? कमन उसकी तरह जो आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिरी, जो अल्लाह पर ईमान लाए और आखिरत के दिन पर, वजाहदा फी सबीलिल्लाह, और वो अल्लाह की राह में जिहाद करे, यस्तऊना, ये दोनों अल्लाह के नजदीक बराबर नहीं है, ठीक है? यानी एक वो जो सिर्फ क्योंकि ये मक्का जो थे मुशरिकीन ने मक्का, ये हाजियों को पानी पिलाना और खिदमत करना बहुत सवाब का काम समझते थे और बहुत करते भी थे लगन से, सुभान अल्लाह, लेकिन अकीदे में शिर्क था, ठीक है? तो अब क्या सिर्फ इस वजह से कि वो मस्जिद हराम की खिदमत करते हैं और सहाजियों को पानी पिलाते हैं, तुम्हें लगता है कि वो भी पूरा डिजर्व करते हैं मस्जिद हराम पे, यानी उसको उसके उसके मुतवल्ली बनने के? नहीं, वो इस तरह उन लोगों की तरह वो कभी भी नहीं हो सकते जो ईमान लाए आखिरत पर और अल्लाह पर, और फिर अल्लाह पर और आखिरत पर, और फिर उन्होंने जिहाद भी किया अल्लाह की राह में, तो दे आर नॉट सेम, ठीक है? और इसलिए ये मतवली होने का हक नहीं रखते, ये बराबर नहीं है अल्लाह के नजदीक। वल्लाहु ला यहदिल कौम अज़्ज़ालिमीन, और अल्लाह ताला ज़ालिम कौम को हिदायत नहीं देता। अल्लज़ीना आमनू व हाजरू व जाहदू फी सबीलिल्लाह, वो लोग जो ईमान लाए और उन्होंने हिजरत की और जिहाद किया अल्लाह की राह में, भी अम्वालिहिम व अन्फुसिहिम, अपनी मालों के साथ भी और अपनी जानों के साथ भी, अअज़्ज़मू दरजतन इंदल्लाह, अल्लाह के नजदीक वो दरजात में बहुत अजीम है, बुलंद है। वउलाइका हुमुल फाइजून, यही लोग हैं जो कामयाब हैं। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम या रब, आमीन। युबशिरुहुम रब्बुहुम बिरहमतिम मिन, वो उनका रब उनको खुशखबरी देता है अपनी तरफ से रहमत की, व रिदवान और रजामंदी की, व जन्नतिन और जन्नतों की, लहुम फीहा नईमुम मुकीम, जिसमें वो वहाँ हमेशा हमेशा नेमत, यानी वहाँ दवाम दवाम यानी नेमतें हैं, मुकीम रहने वाली, कयाम यानी वो हमेशा वो रहेंगी मौजूद वहाँ नेमतें उनके लिए वो हैं उसमें, खालिदीन फीहा, और वो लोग भी उसमें हमेशा रहेंगे। इन्नल्लाह इंदहु अजरुन अजीम, बेशक अल्लाह ताला उसी के पास है बहुत अजीम अजर, यानी दुनिया में पॉसिबल नहीं है कि हर ईमान वाले को उसका प्रॉपर अजर मिल जाए, अल्लाह के पास है। या अय्युहल्लज़ीन आमनू, ए ईमान वालों, ला तत्तखिज़ूना, तुम बनाओ आबाअकुम व इख्वानकुम औलिया, अपने बापों को और अपने भाइयों को दोस्त ना बनाओ, इन अगर इन इस्तहब्बुल कुफ्रा अलल ईमान, अगर उन्होंने ईमान के मुकाबले में कुफर को पसंद किया है, ठीक है? यानी अगर वो काफिर हैं, चाहे तुम्हारे बाप और भाई हैं, उनको दोस्त मत बना। अब दोस्त बनाने का मतलब कि उनसे राज शेयर करना और मुसलमानों के, है ना, वो चीज, वैसे हुस्ने सुलूक तो उनसे खूनी रिश्ते की वजह से करना ही है, ठीक है? लेकिन इस्लाम के ईमान के राज उनके साथ जो है वो शेयर करना, वो नहीं चीज होनी चाहिए। वो मैं ये तवल्लाहुम मिनकुम, और जो कोई तुम में से उनसे दोस्ती करेगा मोहब्बत के, फौलाएका हम वालिमून, तो वही लोग जालिम हैं। कुल कह दीजिए, यानी और फिर अगेन वो वाले जो जो मुसलमानों के दुश्मन है, ठीक है, मुसलमानों के दुश्मन है लेकिन तुम्हारे रिश्तेदार हैं, तो फिर उनसे तुम मोहब्बत मत रखो। قل إن كان آباؤكم أو وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها, कह दीजिए कि अगर तुम्हारे बाप, तुम्हारे बेटे, तुम्हारे भाई, तुम्हारी बीवियां, वعشيرتكم तुम्हारे कबीले, कुंबे कबीले, व अम्वाल और तुम्हारे माल, इन اقترفتموها जिनकी तुम्हें जिनको तुमने कमाया है, वह तिजारत और तुम्हारी तिजारत, तख्शौना तुम खशियत रखते हो, खौफ खाते हो, कसादहा उसकी उसकी कमी से कि उसमें मंदी आ जाएगी, तिजारत में बिजनेस ठंडा पड़ जाएगा, वह मसाकिनु और वो रहने की जगह, हवेलियां, तरबऊनहा जिनको तुम बहुत पसंद करते हो, बड़े बड़े घर बंगले बनाए हुए हैं, अहब्बा वो ज्यादा, ये सारी चीजें जिनके अल्लाह ने लिस्ट दी है, अगर ये सारी चीजें ज्यादा महबूब हैं, इलेकुम तुम्हारी तरफ, मिनल्लाह अल्लाह से, व रसूली और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, व जिहादम फी सबीलिही और अल्लाह की राह में जिहाद करने से,
फतरबसू, तो फिर इंतजार करो, हत्ता याती अल्लाह भी अम्रे, यहाँ तक कि अल्लाह ताला अपना अजाब ले आए, अल्लाह अपना कोई हुक्म ले आए। वल्लाहु ला यहदिल कौमल फासिकीन, और अल्लाह ताला फासिक कौम को हिदायत नहीं देता। अल्लाह अकबर। अभी किसको वार्न किया जा रहा है? ये मुसलमानों को वार्न किया जा रहा है, ठीक है। आप सल्लल्लाहु मुसलमानों को ही कहेंगे ना, क्योंकि उन्होंने ही जिहाद करना है ना, अल्लाह की राह में काफिर थोड़ी करेंगे। तो उन मुसलमानों को एड्रेस किया जा रहा है। अल्लाह अकबर। आज कितनी एग्जैक्ट ये सिचुएशन नजर हमें दोबारा आ रही है कि अपने रिश्तेदार, अपने माल और दौलत, अपने बिजनेसेस, अपने घर, अपने वतन, ये ज्यादा अजीज हैं अल्लाह की राह में जिहाद करने से, ठीक है। तो इसीलिए फिर जो उलमा है ना, वो कह रहे हैं कि बस अब इंतजार करें कि अल्लाह का हुक्म आना, अल्लाह का अजाब आ जाए कहीं, कि इतनी जुल्म उठाया जा रहा है एक हिस्से में दुनिया के मुसलमानों पे, और बाकी जो है जिनके पास पावर है वो सब खामोश बैठे हुए हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये सब कुछ है, ये सब कुछ ज्यादा अजीज हो गया है अल्लाह और उसके रसूल और जिहाद से। अल्लाह ताला फासिक कौम को हिदायत नहीं देता, अल्लाह ताला दिलों में डाले अभी भी, आमीन। लक़द नसरकुमुल्लाहु, यकीनन अल्लाह ताला ने मदद की तुम्हारी, फी मवातिन कसीरा, बहुत सारे मवातिन में, बहुत सारे मैदानों में। और क्योंकि अब ये एंड पे है ना, मक्की मदनी दौर का एंड है ना, तो पीछे देखें बदर, अहद, ट्रेंच, मोता, ये सब हो चुकी है, फतेह मक्का, ये सब हो चुका है। तो अल्लाह ताला ने कितने मौकों पर तुम्हारी मदद की, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं वयौमा हुनैन, और हुनैन के दिन भी, फतेह मक्का के तकरीबन 20 दिन बाद, यानी फतेह मक्का रमजान में हुआ, तो आगे शवाल में ये गजवा हुनैन हुई है थोड़े ही दिनों के बाद। अल्लाह ताला ने उसका सेपरेट नाम लेके बताया कि उस दिन भी तुम्हारी मदद की। इज अजबतकुम कसरतुकुम, जब तुम्हें तुम्हारी कसरत अच्छी लग रही थी, फलन तो गनी अनकुम शैया, तो उसने तुम्हारा कुछ तुम्हें फायदा नहीं दिया। अब ये क्या हुआ था कि मैं देखती हूँ, पता नहीं नीचे लिखा हुआ है कि नहीं इसका। यहाँ लिखा हुआ है, लेकिन उस पे जाने से पहले ना, मेरा दिल चाह रहा है मैं ये थोड़ा सा पढ़ दूँ, मैंने ये मिस किया है। जो पिछली आयत बहुत इंपॉर्टेंट आयत थी ना, उसको थोड़ा सा और देख लेते हैं कि इस आयत में भी इस मजमून, यानी जो इससे पहले बात चल रही थी ना, उसको इसमें समराइज किया गया है। अशीरा इसम है जमा के, वो करीब तरीन रिश्तेदार जिनके साथ इंसान जो है ना, वो जिंदगी के शब रोज गुजारता है, उसको अशीरा कहते हैं। जो अशीरा तो कुमाया था ना, यानी कुंबा कबीला, के वर्ड टू वर्ड दिया हुआ है पहले, के सौदा खरीदो फरोख तिजारत, ठीक है, और मसाकिन वो घर जहाँ इंसान रहता है, वो घर जो है उसको शदाइद और हवादिस से भी बचाते हैं, लेकिन डेफिनेटली के वो जो बड़े बड़े हैं, या और वैसे भी छोटा हो बड़ा हो, हर एक को अपना घर प्यारा होता है। अच्छा, तो ये सारी चीजें अपनी अपनी जगह पर जरूरी हैं, और इनकी अहमियत और इफादियत भी, बिजनेस करना भी जरूरी है, मकान बनाना जरूरी है, रिश्ते निभाना जरूरी है, उनसे मोहब्बत जरूरी है, ठीक है। इन सब की मोहब्बत भी बिल्कुल तबीयी है, बिल्कुल नेचुरल है, ठीक है, जो कि मजमूम नहीं है, जिसकी मजम्मत नहीं की गई, जिसको बुरा नहीं कहा गया। लेकिन अगर इन सब की मोहब्बत अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत से ज्यादा हो जाए, कि एक जगह अल्लाह और उसके रसूल का कोई हुक्म है और उस हुक्म को हम तोड़ रहे हैं इनकी मोहब्बत में, तो फिर वहां पे वो सख्त नापसंदीदगी और नाराजगी का बाइस बनती है अल्लाह ताला की। और ये वो फिस्को नाफरमानी है जिससे इंसान अल्लाह ताला की हिदायत से भी महरूम हो सकता है। जिस तरह आखिरी अल्फाज उसमें तहदीद है, उसमें वाजे है, उससे ये बात जो वार्निंग है, अहदीस में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी इस मजमून को वजाहत से बयान फरमाया। मसलन एक मौका पर हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा, या रसूल अल्लाह, मुझे आप अपने नफ्स के अलावा, अपने नफ्स के सिवा हर चीज से ज्यादा महबूब हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब तक मैं उसके अपने नफ्स से भी ज्यादा महबूब ना हो जाऊं, उस वक्त तक वो मोमिन नहीं होता। अपनी जान से भी ज्यादा हमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत करनी है, उनका हक ज्यादा है, कुरान की आयत में भी आ जाएगा, ठीक है। तो
तब तक हम मोमिन ही नहीं हो सकते, इन्हें हमारा ईमान कामिल नहीं हो सकता। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला ने कहा, बस वल्लाह अब आप मुझे अपने नफ्स से भी ज्यादा महबूब हैं। यानी उन्होंने रियलाइज कर लिया कि अच्छा ये रिक्वायरमेंट है, तो उन्होंने कहा हाँ ठीक है, अब आप मुझे मेरे नफ्स से भी ज्यादा महफूज हैं, महबूब हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ए उमर अब तुम मोमिन हो। इसी तरह एक दूसरी रवायत में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कसम है उस जात की जिसके हाथ में मेरी जान है, तुम में से कोई शख्स उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक मैं इसको इसके वालिद से, उसकी औलाद से और तमाम लोगों से ज्यादा महबूब ना हो जाऊं। एक और हदीस में जिहाद की अहमियत बयान करते हुए फरमाया कि जब तुम बैय आईन ही किसी को मुद्दत मुअय्यना के लिए उधार देकर फिर इससे कम कीमत पर खरीद लो चीज, यानी ये वाली बया को कहते हैं बई बे आई नहीं ही आई नहीं आई नतिन। तो कौन सी के किसी को मुद्दते मायना के लिए उधार दें और फिर उससे कम कीमत पर खरीद लें, इस वाली खरीदो फरोख्त को। तो अगर तुम वो इख्तियार करोगे और गायों की दुमे पकड़कर खेती बाड़ी पर राजी और काने हो जाओगे और जिहाद छोड़ बैठोगे, तो अल्लाह ताला तुम पर ऐसी जिल्लत मुसल्लत फरमा देगा जिससे तुम उस वक्त तक ना निकल सकोगे जब तक अपने दीन की तरफ नहीं लौटोगे। तो आज देखें, सबने अपनी गायों की दुमे पकड़ी हुई है और जो है मतलब मीन के अपने अपने माली मफादात अजीज हैं, चाहे वो कंट्री लेवल पे हो, चाहे वो ह्यूमन लेवल पे हो, इंडिविजुअल लेवल पे हो। तो जिहाद छोड़ दिया अगेन। अब जिहाद जो है आजकल वो तो हर, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में तो एक कॉल दी जाती थी जिहाद की, लोग वॉलेंटरली ज्वाइन करते थे, लेकिन हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु के जमाने से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक पूरी बाकायदा फौज बना दी थी, ठीक है, कि जब भी जिहाद की जरूरत पड़ेगी वो फौज जाएगी। ठीक, तो इसलिए अब जो है वो कॉमन जो पीपल है उनपे तो जिहाद नहीं है ना, उनकी ट्रेनिंग है। और आज जिहाद है भी कितना डिफरेंट तरीके से, कि मतलब कोई वो तलवारों की जंग थोड़ी है कि आप पूरा जो है ना हर बंदे को, उस वक्त तो देखें सफर इस तरह करने होते थे ना, पैदल ऊंटों पे घोड़ों पे, तो रास्तों में उसकी हिफाजत के लिए, अपने काफिलों की हिफाजत के लिए हर बंदे को जो था ना तलवार चलानी आती थी, बिल्कुल बेसिक ये नीड होती थी उनकी अपनी हिफाजत के लिए। तो फिर वॉलेंटरली लोग निकल पड़ते थे जब भी जिहाद का हुक्म दिया जाता था, क्योंकि सब ट्रेंड होते थे ऑलरेडी, कुछ ज्यादा कुछ कम, तो जो ज्यादा होते थे वो ज्यादा पार्टिसिपेट करते थे। लेकिन आज वो सीन नहीं है, आज हर मुल्क की फौज है, और वो फौज इसीलिए है कि जब जिहाद की जरूरत पड़ेगी तो करेगी, ठीक है। तो ये उनकी जिम्मेदारी है कि वो फिजिकली जाके मदद करें जहां जहां पर। फिर अल्लाह ताला फरमा रहा है कि अगर तुम छोड़ दोगे तो फिर अल्लाह तुम पे जिल्लत मुसल्लत फरमा देगा, और फिर उस जिल्लत से तब तक नहीं निकलोगे जब तक अपने दीन की तरफ नहीं लौट आते। तो सोल्यूशन भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया, अगर इससे निकलने का कोई सोल्यूशन है इस जिल्लत से, इस अजाब से, इस नाफरमानी से, तो ये है कि अपने दीन की तरफ लौट आओ, तो फिर भी चांसेस हैं। तो ये पहले वाली आयत की थोड़ी एक्सप्लेनेशन थी। अब आगे जो हुनैन का अल्लाह ने जिक्र फरमाया कि अल्लाह ने बहुत सारी जंगों में तुम्हारी मदद की और हुनैन के दिन भी, तो हुनैन जो था एक मक्का और वादी, मक्का और ताइफ के दरमियान एक वादी का नाम है हुनैन, ठीक है। फतेह मक्का की बात हो रही है, याद रखिए। और अच्छा, अब फतेह मक्का में क्या था कि 10,000 मुस्लिम्स थे, इतनी बड़ी जमात मुसलमानों की कभी नहीं जमा हुई थी किसी जंग में। बदर में 313 थे सिर्फ, उहद में 1,000 हो गए, ट्रेंच में खंदक में 3,000 हो गए, ठीक है। इवन उसके बाद ये तो काफिरों मक्कन से इतनी तीन जंगें हुई थी इससे पहले, इसमें इतनी इतनी तादाद थी। उसके बाद गजवा खैबर भी हुआ यहूदियों के साथ, उसमें भी सिर्फ 1,400 मुसलमान थे, ठीक है। उसके बाद मौता हुई, जंगे मौता हुई, ठीक है, उसमें सिर्फ 3,000 थे मुसलमान। अब ये 10, यानी कितने, 10,000, सुभान अल्लाह, कभी इतने बड़े जमा नहीं हुए थे। तो क्योंकि फतेह मक्का हो चुकी थी ना इससे पीछे, तो उसके बाद फिर बहुत लोगों ने इस्लाम कबूल किया। अच्छा, अब नहीं, फतेह मक्का, सॉरी सॉरी सॉरी, फतेह मक्का की बात ही कर रही हूँ कि फतेह मक्का में जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐलान किया, तो 10,000 का जो है ना ग्रुप तैयार हो गया। खैर, मक्का बगैर लड़ाई के ही फतेह हुआ,
उन्होंने गिव अप कर दिया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेहतरीन हिकमत अमली थी, मक्का फतह हो गया। अच्छा, अब मक्का फतह हो गया तो फिर जहां आपने फॉरगिवनेस का वहां पे ऐलान किया, सबको खुली माफी दे दी, तो फिर वहां से बहुत लोग मुसलमान हुए। तो अब वहां से जो 2,000 और वॉरियर्स थे ना, वो फिर शामिल हुए जब आप ने हुनैन के लिए निकलना था। तो अब हुनैन में जब आए हैं तो 12,000 का लश्कर है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास। मक्का में जब 10,000 का था, वही बहुत बड़ा था, ठीक है। और मक्का कैसे फतह हुआ? बगैर लड़ाई के, काफिरों को हिम्मत ही नहीं हुई कि मुकाबला करें, और बिल्कुल आराम से मक्का बगैर खून बहाए फतह हो गया। अब 2,000 और मिले तो हुनैन में कितने? 12,000। अब मुसलमानों को ये भी था कि हाँ, अब तो हमें कोई हरा नहीं सकता। एक ना वो आ गया उनके दिल में, जिसका अल्लाह ताला ने जिक्र भी किया है वहां पे कि तुम्हारी जो कसरत थी तुम्हें बहुत अच्छी लग रही थी, वो तुम यू वर फीलिंग वेरी गुड, लेकिन उसने तुम्हें कुछ फायदा नहीं दिया, ठीक है। तो 12,000 मुसलमानों का लश्कर, और किससे मुकाबला था? हवाजन और सकीफ के कबीले थे ये दो कबीले, ठीक है। दोनों तीरंदाजी में बहुत मशहूर थे, बहुत स्किल्ड थे। ये मुसलमानों के खिलाफ लड़ने की तैयारी कर रहे थे, जिसका इल्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुआ। तो आपने भी 12,000 का लश्कर, ठीक है, जो मैंने अभी जिक्र किया, लेकर इन कबीलों से जंग के लिए आप हुनैन तशरीफ ले गए। ये फतह मक्का के 18 या 19 दिन बाद का वाकया है, शवाल में ये वाकया हुआ। मस्कूरा कबीलों ने भरपूर तैयारी कर रखी थी, हवाजिन और सकीफ ने। बल्कि जब मक्का फतह हो गया ना बगैर लड़ाई के, मक्कन्स ने रेजिस्ट ही नहीं किया, गिव अप कर दिया और मक्का फतह हो गया, तो इनको बहुत गुस्सा आया, हवाजिन और सकीफ को। ये भी बुत परस्ती थे, तो इन्होंने कहा कि कैसे जो है ये गिव अप कर दिया, इन्होंने इन्होंने कैसे मुसलमानों से मुकाबला नहीं किया, है ना। और हमारा जो मतलब जाहिर है इनका सेंटर था ना, वो बुत परस्ती का सेंटर बना हुआ था मक्का और काबा, तो उन्होंने कहा कि कैसे उसको हवाले कर दिया मुसलमानों के, तो हम मुसलमानों से जंग करेंगे। तो इन्होंने तैयारियां शुरू कर दी थी, ठीक है, फतेह मक्का के बाद। ये गुस्से में मुसलमानों के खिलाफ तैयारियां कर रहे थे, जिसका रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्म हुआ, तो फिर आपसे सल्लम लेके गए, बजाय इसके कि वो आए मक्का हमला करने, आपसे सल्लम खुद निकल गए हुनैन की तरफ, ठीक हो गया। अच्छा, अब इन्होंने भी पूरी तैयारी कर रखी है, ये भी गुस्से में है पूरे, हवादन और सकीफ, और बड़े स्किल्ड हैं ये। इधर मुसलमानों में ये अजब, जो मैंने आपको बताया ठीक है कि इनकी तादाद जो ज्यादा थी, ये इनको अच्छा लगना शुरू हो गया कि आज कम अज कम किल्लत की वजह से मगलूब नहीं होंगे, है ना। जो पिछली जंगों में हम स्ट्रगल कर रहे होते थे कि हमारी इतनी कम तादाद होती थी, तो आज हमारी तादाद अच्छी है तो हम मगलूब नहीं होंगे। यानी अल्लाह की मदद के बजाय अपनी कसरत, अपनी तादाद ज्यादा होने पर एतमाद कर लिया मुसलमानों ने, दिल में बात आ गई। और मुसलमान कौन थे? सहाबा, सुभान अल्लाह, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हैं हर वक्त। और मैं और आप किस खेत की मूली हैं? अल्लाह ताला हमें महफूज रखे, हमारे दिलों को महफूज रखे, सीनों को महफूज रखे तकब्बुर से, गुरूर से, किसी भी रयाकारी से। तो अल्लाह ताला को ये कलेमा पसंद नहीं आया कि आज हम अपनी किल्लत तादाद की वजह से कम अज कम हम मगलूब नहीं हो सकते, है ना। तो इसका नतीजा ये, अल्लाह को ये पसंद नहीं आई बात, नतीजा ये हुआ कि हवाजन के तीर अंदाजों ने जो मुख्तलिफ कमीन गाहों में, मुख्तलिफ जो उन्होंने वो बना के ना, क्या कहते हैं उसको, जो भी कमीन गाह वहां लिखा हुआ वैसे, यानी जो अपने बैठने की जगह, जो पता नहीं मेरे जहन में नहीं लफ्ज आ रहा कोई और इसका, छावनिया सी, या मतलब अपने जो एक हिफाजत की जगह जहां से आराम से अटैक कर सके, मुसलमानों का अटैक ना हो लेकिन हम छुप के उन पर अटैक कर सकें। अच्छा, तो वो वहां पे रेडी बैठे हुए थे, बिल्कुल। मुसलमान जब एंटर हुए हैं वादी में, वादी हुनैन में, तो गैर मुतवक्के तौर पर उन पर हमला हो गया अचानक। हालांकि इससे पहले मतलब ये सिस्टम क्या था उस वक्त का, कि ड्यूअल्स होते थे, वन ऑन वन पहले बैटल होती थी, एक एक यानी उधर से दो चार आते थे, इधर से दो चार जाते थे, और पहले उनकी होती थी लड़ाई, उसके बाद पूरे जो है ना आपस में एक दूसरे के साथ लड़ाई होती थी। तो इन्होंने तो इस तरह का कुछ किया ही नहीं, ये पहले से छुप के बैठे हुए थे अपनी अपनी जगहों पर। और जैसे ही मुसलमान एंटर हुए वादी में, उन्होंने तीरों की बौछार कर दी, और उससे मुसलमानों के कदम उखड़ गए और वो भाग खड़े हुए, मुसलमान भाग गए मैदान जंग से, ठीक है। मैदान में सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और 100 के करीब, कितने में से? 12,000 में से सिर्फ 100 के करीब मुसलमान रह गए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलमानों को पुकार रहे थे, अल्लाह के बंदो मेरे पास आओ, मैं अल्लाह का रसूल हूँ। और कभी ये रिजिया कलमा पढ़ते, अन नबी ला कदिब, मैं नबी हूँ, इसमें कोई झूठ बात नहीं है। अनब अनबनु अब्दुल मुत्तलिब, यानी शेर की तरह ना, और फिर के मैं
वही हूँ, अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूँ। अब्दुल मुत्तलिब का तो नहीं थे, दादा थे अब्दुल मुत्तलिब, लेकिन जाहिर है कि मतलब वो अब्दुल मुत्तलिब एज अ लीडर थे ना, तो उनका रेफरेंस दे के कह रहे हैं कि मैं वही हूँ, अब्दुल मुत्तलिब का बेटा हूँ, मैं नबी हूँ, इसमें कोई झूठी बात नहीं है। ठीक है, तो आप ये शेर भी पढ़ते जाते थे। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु को भी, जो नहायत बुलंद आवाज थे, उनको हुक्म दिया कि वो मुसलमानों को जमा करने के लिए आवाजें दें। चुनाचे उनकी निदा सुनकर मुसलमान सख्त पशेमान हुए और दोबारा मैदान में वापस आ गए। यानी होश उनको आया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बुला रहे हैं वापस, तो फिर वापस मैदान में आ गए और फिर इसी तरह जमकर लड़े कि फिर अल्लाह ताला ने फतह अता फरमाई। लेकिन एक दफा उनको मजा चखा दिया कि तुम जो अपनी सोच रहे हो ना कि आज तुम 12,000 है, आज हमें कोई शिकस्त नहीं दे सकता, तो उसका मजा अल्लाह ने चखा दिया। अल्लाह ने बता दिया कि मदद, अल्लाह की मदद होगी तो तुम कामयाब होगे। ठीक है, और फिर उनपे सकीनत भी नाजिल फरमा दी, जिससे उनके दिलों से दुश्मन का खौफ दूर हो गया। और फिर दूसरे फरिश्तों का नजूल भी हुआ। इस जंग में मुसलमान ने 6,000 काफिरों को कैदी बना लिया। ठीक है, और बहुत बड़ी तादाद में माल गनीमत भी हासिल हुआ, क्योंकि वो अपना सब कुछ लेके आ गए थे, अपनी वन खवातीन, बनु हवाजन और सकीफ के जो थे ना कबीले, अपनी बकरियां, साजो सामान, औरतें, बच्चे, सब सब लेके आए थे पूरी, वो भी पूरे गुरूर के साथ आए थे। तो बहरहाल जंग के बाद इनके बहुत से सरदार भी मुसलमान हो गए। यहाँ 3 आयात में अल्लाह ताला ने इस मुख्तसर वाक्य का जिक्र फरमाया है। तो अब चलते हैं वापस आयात की तरफ। यहाँ पे जो बात हो रही थी ना, अउज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, लक़द नसरकुमुल्लाहु फ़ी मवातिन कसीरा, अल्लाह ताला ने तुम्हारी यकीनन मदद की है बहुत सारे वतनों में, बहुत सारे मौके पर, मैदानों में। व यौम हुनैन, और हुनैन के दिन भी अल्लाह ने मदद की। इज़ अअजबतकुम कसरतुकुम, जब तुम्हें तुम्हारी कसरत बड़ी अच्छी लग रही थी। फलम तुग़नी अनकुम शैया, और उसने, हालांकि उसने तुम्हारी कसरत ने तुम्हें कुछ फायदा नहीं दिया। वबाकत अलैकुमुल अर्ज़ु बिमा रहबत, और तुम पर जमीन तंग हो गई, बजाय इस बावजूद इसके कि वो खुली थी। सुम्मा, फिर जमीन तंग हो गई, यानी जब उनका अटैक हुआ और फिर मुसलमान भाई, वल्लई तुम मुदबिरीन, और फिर तुम पीठ फेर कर भाग गए। ठीक है, जब अटैक हुआ और फिर मुसलमान भाग गए, हालांकि खुला मैदान था, लेकिन फिर भी इतना तंग हो गए कि रुक ही नहीं सके वहां पे, तीरों की बौछार से वापस फिर गए। ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين, फिर अल्लाह ताला ने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, अपने रसूल पर और मोमिनों पर सकीनत नाजिल फरमाई। وأنزل جنودا, और फरिश्ते नाजिल फरमाए, लश्कर नाजिल फरमाए, लम तरौहा, जिनको तुम नहीं देख सकते थे। وعذب الذين كفروا, और काफिरों को अजाब दिया। وذلك جزاء الكافرين, और यही जजा है काफिरों की। ثم يتوب الله من بعد ذلك अला मन यशा, इसके बाद अल्लाह ताला जिस पर चाहे अपनी रहमत और रहमत की तवज्जो फरमाए, यानी जिसको चाहे तौबा की तौफीक दे, फिर अल्लाह तौबा उसके कबूल भी फरमा ले। जालिका, अच्छा, वल्लाहु गफूरुर रहीम, और अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला, बहुत रहम करने वाला। यानी जो मैदान जंग से भाग जाना, वो कबीरा गुनाह है जो मुसलमानों से हुआ उस वक्त, ठीक है, लेकिन फिर अल्लाह ताला ने उनको तौबा की तौफीक दी, उन्होंने तौबा की, उन्होंने अपनी गलती को रियलाइज किया, और फिर अल्लाह ताला बहुत बख्शने वाला, रहम करने वाला है। आज उस वाकये को बेस बना के सहाबा की तनकीस करना, उनपे मजम्मत उनकी करना, नाउज बिल्ला, सुम्मा नाउज बिल्ला, किसी तरह ठीक नहीं है। जैसे कि करते हैं कुछ लोग, कुछ राफवी जो है वो इस तरह करते हैं कि सहाबा के बारे में बहुत फजूल बातें करते हैं और कहते हैं कि वो तो रसूल अल्लाह को छोड़ के चले गए थे और ये हुआ था और वो हुआ था। ठीक है, लेकिन अल्लाह ताला देखे, कुरान में पूरा कह दिया कि इसके बाद अल्लाह ने उनकी तौबा कबूल फरमाई। अल्लाह जिसको चाहे तौबा की तौफीक दे, और अल्लाह बहुत बख्शने वाला, रहम करने वाला। तो हु आर यू टू से एनीथिंग अगेंस्ट देम? ठीक है, अल्लाह ने जब वाकया कोट किया है तो पूरी बात भी तो कोट की है ना आगे तक। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालो, इन्नमल मुशरिकूना, बेशक मुशरिक नजसुन, नजस हैं, नापाक हैं। फला यक़रबू, पस ना वो करीब जाए, मस्जिद अल हरामी, हराम बाद आमिहिम हाजा, इस साल के बाद वो मस्जिद हराम के करीब भी ना जाए। ठीक है, इस साल के बाद, किस साल के बाद, यानी 9 हिजरी में, ये 9 हिजरी की बात हो रही है, जब हजरत अबू बकर को भेजा था हज करने के लिए वो लीडर बनाकर। तो उसके बाद जो फिर अगला साल है ना, अब ये निकाल दिया सबको, 4 महीने की मोहलत भी दे दी, सब खत्म हो गया। ठीक है,
तो जब 10 हिजरी चढ़ा, 9 हिजरी के बाद जब 10 हिजरी का साल शुरू हुआ, तो उसके बिगिनिंग वाले, जैसे मैंने कहा कि रबीउल अव्वल, रबीउल सानी तक उनके पास टाइम था, ठीक है ना। तो बस उसके बाद जो है, जो 10 हिजरी का फिर हज हुआ, जिसको हजतुल विदा कहते हैं, जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया, खुद लीड किया, और उसमें फिर कोई शिरकाना किसी तरह की रस्म रिवाज नहीं थे। तो उसके बाद जो है कहा कि मुशरिक आज के बाद, इस साल के बाद मुशरिक हज ना करें, ठीक है। तो जो कि फिर 10 हिजरी में हो भी गया, किसी मुशरिक ने हज नहीं किया था उस वक्त। वह इन खिफ्तुम आइलतन फसौफा युग्नीकुमुल्लाह, और अगर तुम्हें मुफलिसी का खौफ है तो अल्लाह तुम्हें गनी कर देगा अन करीब, मिन फदली, अपने फदल से, इंशा, अगर चाहे, इन अल्लाह अलीमन हकीम, बेशक अल्लाह ताला खूब जानने वाला, खूब हिकमत वाला है। قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر, قتال करो उनसे जो अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान नहीं रखते, वाला अगेन उनसे लड़ो जो अल्लाह और उसके, ठीक है ना। तो मतलब हमें पूछे, पूरा बैकग्राउंड आपके जहन में होना चाहिए कि क्या मतलब है, किस कौन से वाले काफिरों से लड़ने की बात हो रही है। वला युहर्रिमून मा हर्रम अल्लाह, और नहीं वो हुरमत का ख्याल करते जिसको अल्लाह ने हराम किया है, व रसूलहू, और उसके रसूल ने, उसकी हिम्मत का ख्याल भी नहीं करते। वला यदीनुना दीन अल हक मिन अल्लदीन उतुल किताबा, और नहीं वो दीन हक को कबूल करते उन लोगों में से, मिन अल्लदीन उतुल किताबा, उन लोगों में से जिन्हें किताब दी गई, हत्ता, यहाँ तक कि, युअतुल जिज्यता अन यदिन वहुम सागिरून, यहाँ तक कि इन लोगों में से जिन्हें किताब दी गई, यहाँ तक कि वो जलील ख्वार होकर अपने हाथ से जिजिया अदा ना कर दें, जब तक, तब तक जब उनसे लड़ना है। लेट्स सी व्हाट्स रिटन हियर। मुशरिकीन से क़ताले आम के हुक्म के बाद इस आयत में यहूद और नसारा, मिन अल्लदीना, है ना, जिनको किताब दी गई उसकी बात हो रही है ना। तो मुशरिकीन से तो क़त्ले आम है, उसके अलावा जो यहूद और नसारा हैं उनसे क़िताल का हुक्म दिया जा रहा है, अगर वो इस्लाम कबूल ना करें, या फिर वो जिज़िया देकर मुसलमानों के मातहती में रहना कबूल ना करें, ठीक है। तो अगर वो इस तरह कबूल कर ले तो उनको इस तरह से रहने दिया जाएगा। अब जिज़िया क्या होता है? ये एक मुतय्यन रकम है जो सालाना ऐसे गैर मुस्लिमों से ली जाती है जो किसी इस्लामी मुमलिकत में रिहाइश पजीर हैं तो काफिर, लेकिन मुसलमान मुल्क में रह रहे हैं तो जाहिर है मुसलमान मुल्क के जो प्रोटोकॉल्स हैं, जो मतलब फैसिलिटीज हैं, अमन अमान है, वो सारा अवेल कर रहे हैं, सारा वो अपनी जिंदगी मजे से जी रहे हैं वहां पे। तो उसके बदले में, जैसे मुसलमान जो है, अमीर मुसलमान वो ज़कात देते हैं मुसलमान मुल्क में जो रहते हैं, तो ये जो है इनको फिर जिजिया देना है। अमीर जो थे ना, उन्हीं से सिर्फ जिजिया लिया जाता था, गरीब जो थे गैर मुस्लिम उनसे नहीं लिया जाता था, ठीक है, बल्कि उनकी मदद की जाती थी। तो ये जिजिया की जो बात हो रही है, और ये उनके जान और माल और इज्जत आबरू की हिफाजत के बदले है, जो इस्लामी हुकूमत की जिम्मेदारी होती है। यहूदो नसारा बावजूद इसके कि यौम अल्लाह पर और यौम आखरत पर ईमान रखते थे, इनकी बाबत कहा गया कि वो अल्लाह और यौम आखरत पर ईमान नहीं रखते, ठीक है। इससे ये वाजह हो गया कि इंसान जब तक अल्लाह पर उस तरह ईमान ना रखे जिस तरह अल्लाह ने अपने पैगंबरों के जरिए बताया है, तब तक जो है ना वो ईमान गैर मोतबर है, ठीक है। कि जैसे ये नहीं हम कहते हैं हाँ यस आई बिलीव इन गॉड, बट कैसे, अपना कोई घड़ा हुआ है गॉड, कोई अपनी डेफिनेशन, कोई अपना इमेज बनाया हुआ है गॉड का, और उसको बिलीव करते हो, वो एक्सेप्टेबल नहीं है। हमें वो लेना है जो अल्लाह ने खुद बताया अपने अम्बिया के थ्रू, ठीक है। तो वो ईमान होगा। अल्लाह तो हाँ, बात हो रही थी कि वो वला यदीनून दीन अल हक मिन अल्लदीन उतुल हाँ, कि वो दीन हक को कबूल नहीं करते उन लोगों में से जिन्हें किताब दी गई, यहाँ तक कि वो जलील ख्वार होकर अपने हाथ से जिजिया अदा करें। जिजिया अदा करें तो फिर वो जो है ना अमन में है, ना तो इस्लाम कबूल करते हैं वो, हालांकि वो उनकी अपनी किताबों में भी है, और ना फिर वो जिजिया देते हैं तो फिर वो नहीं रह सकते, जिजिया दें तो फिर वो रहें इस्लामी मुल्क में। वकालत उजैर उजैर नुल्लाही के, उजैर अलैहिस्सलाम जो है वो अल्लाह के बेटे हैं, यहूद ने ये कहा। वकालत नसारा, और नसारा ने कहा, अल मसीह इब्नुल्लाह, के मसीह अल्लाह के बेटे हैं, ये ईसा अलैहिस्सलाम, नाउज़ बिल्लाह सुम्मा नाउज़ बिल्लाह, ज़ालिका क़ौलुहुम बिअफ़वाहिहिम, ये उनकी बातें हैं जो अपने मुंह से कहते हैं। युदाहीऊना क़ौल अल्लज़ीना कफ़रू मिन क़ब्ल, अगले मुनकरों की बात भी ये नकल करते हैं।
अल्लाह कत्ल करे उन्हें, यानी अल्लाह हलाक करे उन्हें, गारत करे उन्हें, अन्ना युफकून के कहाँ वो बहके जाते हैं। ठीक है, तो यानी तौहीद वही एक्सेप्टेबल है जो अल्लाह ने बताई। ठीक है, ये यहूदी उज़ैर अलैहिस्सलाम को अल्लाह का बेटा कहते हैं और उनको लगता है कि वो तौहीद पर है, और ईसाई हजरत ईसा को लगता है कि तौहीद में, बट नहीं है, अल्लाह ताला ने वाजे फरमा दिया। इत्तखजू अहबारहुम व रुहबानहुम अरबाबम मिन दूनिल्लाह, उन्होंने यानी ईसाइयों और यहूदियों ने अपने आलिमों और दरवेशों को, अहबार हिब्र वैसे स्याही को कहते हैं, ठीक है, हिब्र हाबारा स्याही को कहते हैं, इंक इंक जिससे लिखा जाता है। तो अब चूंकि वो लिखने पढ़ने का काम स्कॉलर्स करते हैं, तो इसलिए उन्हीं को अहबार कह दिया गया, आलिम स्कॉलर्स। और रहबान, रहबानियत क्या होती है कि दुनिया छोड़ के कोने में जाके अल्लाह अल्लाह करते रहना, वो रहबानियत होती है। इस्लाम में तो इजाजत नहीं है, लेकिन ईसाइयों के राहब भी मशहूर है, तो यानी जो मतलब अल्लाह अल्लाह करते हैं बस। तो उनको अब अल्लाह ताला क्या फरमा रहे हैं यहाँ पे कि उन्होंने जो है अपने आलिमों को और अपने रहबानों को, रहबानियत जिन्होंने अपना ली है, ये यहूदियों में अहबार और ये ईसाइयों में रहबानियत थी, तो इनको जो है ना उन्होंने खुदा बना लिया है, रब बना लिया है अपना। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि यानी नाम लिए बगैर, यहूदियों ईसाइयों का नाम लिए बगैर, कि अल्लाह उन्होंने अपने आलिमों और दरवेशों को अपना रब बना लिया है, मिन दूनिल्लाह अल्लाह को छोड़कर, वल मसीह बिन मरियम और मसीह बिन मरियम को भी, वमा उमिरू, हालांकि उन्हें नहीं हुक्म दिया गया था, इल्ला लिया अबुदू इलाहम वाहिद, मगर ये कि तुम एक ही माबूद की इबादत करना, ला इलाहा इल्ला हू, नहीं है कोई माबूद मगर वो, सुभानहू अम्मा युशरिकून, पाक है वो उससे जिससे जिस जो वो शिर्क कर रहे हैं लोग। यानी अल्लाह को कोई फर्क नहीं पड़ता, अल्लाह की वहदानियत कम नहीं होती लोगों के शिर्क करने से। युरीदूना, वो चाहते हैं फी नूर अल्लाह, के अल्लाह के नूर को बुझा दें, बी अफवाहिम अपनी आंखों से, वह इल्ला वलो करिहल काफिरून, वो चाहते हैं कि अल्लाह के नूर को अपने मुंह से बुझा दें और अल्लाह ताला का इनकार करें, और अल्लाह ताला इनकारी है, वह हाँ, और अल्लाह ताला इनकारी है, इल्ला मगर युतिम्मा नूरहू, के वो अपना नूर पूरा करे, वलो करिहल काफिरून, चाहे काफिरों को नापसंद ही हो। ले लो वहां से कुछ मिल रहा है सबके। जी, तो अल्लाह के नूर को ही नहीं, अल्लाह की तौहीद वो चाहते हैं कि मिट जाए, लेकिन अल्लाह ताला उसको पूरा करने वाला है। वल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक, वही है जिसने अपने रसूलों को हिदायत के साथ भेजा और दीन हक देकर, लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्ली, ताकि वो उसको तमाम अदियान पर गालिब कर दे, वलो करिहल मुशरिकून, चाहे मुशरिकों को नापसंद ही हो। ठीक है, तो ये है जिसे मतलब यानी तौहीद का गलबा, ठीक है, उसके लिए जमीन हासिल करना मकसद नहीं है मुसलमानों का, यानी दावत तौहीद पूरी दुनिया तक पहुंचाना मकसद है, और अल्लाह ने इसीलिए इस दीन को भेजा ताकि पूरी दुनिया के अदियान पर यह गालिब आ जाए, क्योंकि पूरी दुनिया के अदियान झूठ पर मबनी है, मैन मेड है। ठीक है, तो इसलिए गॉड मेड जो है ना दीन, उसको फैलाना है, और अल्लाह ताला अपने जाहिर है कि अपने लोगों के जरिए, जिन जो उसके बिलीवर्स हैं उसके जरिए फैलाएगा। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, इन्ना कसीरन मिनल अहबारी वर रुहबानी, कि बेशक बहुत से उलमा और जो आबिद लोग हैं, रहबान जो दरवेश टाइप लोग हैं, उनमें से बहुत से, लया कुलून अमवाल अन्नास बिलबातिल, वो खाते हैं लोगों के मालों को बातिल तरीके से। अल्लाह अकबर, यानी कितने देखे आलिम है, राहिब बने हुए हैं, लेकिन लोगों के माल जो है ना बातिल तरीके से खा रहे हैं। एक वयसुद्दून अन सबीलिल्लाह, और वो अल्लाह की राह से रोकते भी हैं। वल्लज़ीना यकनिज़ून अज़्ज़हब वल्फ़िज़्ज़ा, और वो लोग जो जमा करते हैं सोना और चांदी वाला, युन्फ़िक़ूनहा,
और वो नहीं खर्च करते फीस, उनको फी सबीलिल्लाह, ही अल्लाह की राह में, फी सबीलिल्लाह अल्लाह की राह में, फबशिर हम बे आज़ाबिन अलीम, तो उनको दर्दनाक अजाब की बशारत सुना दो। ठीक है, अब ये जो नाहक माल खाते हैं लोगों का, यानी यहाँ उलमाए यहूद मुराद हैं, रहबान राहिब की जमा है, जो रहीबा से मुश्तक है, ठीक है, और ये उलमाए नसारा है, मैंने आपको पहले ये बता दिया वाजे करके कि अच्छा, बाज़ के नज़दीक ये सूफिया नसारा हैं, यानी जो सूफी बन गए थे, जो अगैन उथरी राहिब, यानी जो दुनिया छोड़ छाड़ के एक कोने में जाके बैठ के अल्लाह अल्लाह करें, या पहाड़ों पर जाके, तो उलमा के लिए इनके यहाँ कसीसीन का लफ्ज भी बोला जाता है, उलमा के लिए। लेकिन जो ये रहबान है, ये वो हैं सूफी किस्म के लोग, दरवेश किस्म के लोग। अच्छा, ये दोनों, एक तो कलाम अल्लाह में तहरीफ और तगयीर करके लोगों की ख्वाहिशात के मुताबिक मसले बताते थे, ये जो यहूदी उलमा और ईसाई उलमा हैं या सूफी, तो लोग इनके पास आते थे कि हमें कोई फैसला दे दें, कोई फतवा दे दें, ठीक है, तो उनसे माल लेकर उनकी पसंद के फैसले दे देते थे, चाहे उनको उसके लिए बदलना पड़े अहकामात को। तो ये हराम है, और इसीलिए अल्लाह ने कहा कि अपने माल जो है एक दूसरे के बातिल तरीके से खाते हैं, ये जायज नहीं है उनसे इस तरह पैसे लेके मुफ्त में और वो हुक्म दे देना, लेकिन उस तरह करते हैं। और ये लोगों को फिर जाहिर है इनकी वजह से फिर लोग जो है वो रुकेंगे भी, दूसरे यानी अल्लाह लोगों को अल्लाह के रास्ते से रोकते हैं, दूसरे इस तरह से लोगों से माल ऐंठने से जो इनके लिए बातिल और हराम था। ठीक है, अब बदकिस्मती से बहुत सारे मुसलमान उलमा का भी यही हाल हो चुका है, और यूं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का की जो पेशन गोई है वो सच साबित हो रही है, जिसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि तुम पिछली उम्मतों के तौर तरीके की जरूर पैरवी करोगे। अल्लाह अकबर। अच्छा, तो फिर अल्लाह ताला फरमा रहे हैं, वल्लदीन यकनिजून अल्ज़हब, और वो लोग जो खजाना जमा करते हैं सोने और चांदी का, उसको खजाना बना बना के रखते हैं, वाला युनफिकूना फी सबीलिल्लाह, और उसको अल्लाह की राह में खर्च नहीं करते, फबशिरहुम बिअज़ाबिन अलीम, तो उनको दर्दनाक अजाब की बशारत सुना दीजिए, यौमा युहमा अलैहा फी नारि जहन्नम, जिस दिन तपाया जाएगा उन पर आग में, यानी उस खजाने को जिस दिन आग में तपाया जाएगा, फतुक हुआ भी हा, तो दागा जाएगा उसके साथ जिबा हुम, दागा जाएगा उनकी पेशानियों को, जब जिबा पेशानी को कहा गया है, वह जुनूब हो और उनके पहलू अतराफ, यानी वह हूर और उनकी बैक्स, हादा मा कनज, तुम ये है वो जो तुमने जो तुमने जमा किया, लिया अनफुसिकुम अपने नफ्सों के लिए, फजूकू बस चखो, माँ कौन तुम तकनीजून, जो तुम खजाना बना बना के रखते थे, अब उसका मजा चखो कि उसी को गर्म करके सजा दी जाएगी, लगाया जाएगा, इन इद्दत शुहूरी शुहूरी इंद अल्लाह इथना अशर शहरं फी किताबिल्लाह, बेशक महीनों की गिनती अल्लाह के यहाँ 12 महीनों की है, फी किताबिल्लाह अल्लाह की किताब में, यौम खलक समावाती वल अर्द, जिस दिन उसने आसमानों और जमीन को पैदा किया था, मिनहा उनमें से अरबातुन हुरुम, 4 हुरमत वाले हैं, दालिक दीन अल कय्यम, यही दीन है, कय्यम का मतलब दुरुस्त लिखा हुआ यहाँ पे, ठीक है, जो स्टैंड स्ट्रेट करता है कय्यम, तो यही दुरुस्त दीन है, फला तज़लिमू फीहिन्न अनफुसकुम, तो ना तुम जुल्म करो इन इन महीनों में अपनी जानों पर कुछ भी, वक़ातिलुल मुशरिकीन, और मुशरिकीन के साथ जिहाद करो, काफ़तन कमा युक़ातिलूनकुम कमा युक़ातिलूनकुम काफ़ा, और उनसे ऐसे जिहाद करो जैसे वो तुमसे करते हैं, और जान रखो कि अल्लाह ताला मुत्तकियों के साथ है, मुत्तकी वही गॉड कॉन्शियसनेस, ठीक है, अल्लाह से डरते रहना, और ये हिदायत की बुनियादी शर्त है।
إنما النسيء زيادة في الكفر. बेशक महीनों को आगे पीछे कर देना कुफर की ज्यादती है। युदिल्लु बिल्लज़ीन कफरू, इसके साथ वो यानी अल्लाह ताला वो लोग गुमराही में डाले जाते हैं जो काफिर हैं। युहिल्लूनहु आमा व युहर्रिमूनहु आमा, वो एक साल हलाल कर लेते हैं और अगले साल हराम कर लेते हैं। लियुवाति'ू عدة ما حرم الله. अच्छा, तो ये कि अल्लाह ने जो हरमत रखी है उसके शुमार में तो मुवाफ़क़त कर लें, ठीक है, कि जो इद्दत को गिनना है उसमें तो पूरी गिनती कर लें। फयुहिल्लु मा हरम अल्लाह, बस हलाल कर लें जो अल्लाह ने हराम किया, ठीक है। ये 4 महीने अगर हरमत वाले हैं तो वो 4 की गिनती पूरी करते थे कि हाँ हरमत वाले, लेकिन आगे पीछे कर लेते थे कि अच्छा इसकी बजाय हरम की बजाय हम फला वाला महीना जो है ना वो हम हरमत वाला कर लेंगे, या जिलकादा की बजाय जो है मैं शवाल जो है उसको हम हरमत वाला महीना करार कर देते, तो इस तरह चेंज कर लेते थे, ठीक है, अपने मवाफकत के हिसाब से, लेकिन नंबर पूरा रखते थे। तो अल्लाह ताला फरमा रहा है कि जुहीना, और ये एक्सेप्टेबल नहीं है जाहिर है, जुहीना लहुम सू अमालिम, उनके लिए उनके बुरे अमाल को जीनत दे दी गई, उनको अच्छे लगते थे कि हाँ यही ठीक है। वल्लाहु ला यहदिल कौमल काफिरीन, बेशक अल्लाह ताला और अल्लाह ताला काफिर कौम को हिदायत नहीं देता। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, मा लकुम इज़ा क़ुलिला लकुम फ़िरू फ़ी सबीलिल्लाहि, जब ए ईमान वालों तुम्हें क्या हो गया जब तुमसे कहा जाता है कि चलो अल्लाह के रास्ते में निकलो। साकल तुम इलालर, तो तुम्हारे कदम जो है वो जमीन की तरफ ही भारी हुए जाते हैं, यानी क्या तुम दुनिया की आखिरत की जिंदगी, अरदीतुम बिल हयात दुनिया मिन अल आखिरा, क्या तुम दुनिया की जिंदगी पर राजी हो गए आखिरत के मुकाबले में। फमा मताउल हयात दुनिया इल फी फिल आखिरत इल्ला कलील, और दुनिया की जिंदगी तो आखिरत के मुकाबले में बहुत ही कम है, उसकी और कोई हैसियत नहीं है। इल्ला तनफिरू युअज़्ज़िबकुम अज़ाबन अलीमा, अगर तुम ना निकले तो अज़ाब देगा तुम्हें दर्दनाक अज़ाब। वयस्तबदिल कौमन, और ना और तुम्हारे सिवा लोगों को बदल के कोई नहीं लाएगा। अगर तुमने कुछ ना किया तो अल्लाह ताला तुम्हें दर्दनाक सजा देगा, और तुम्हारे सिवा और लोगों को बदल लाएगा, यानी बदल के तुम्हें छोड़ के तुम्हारे बदले में और लोग ले आएगा, ठीक है। वला तदुर्रुहु शैया, और आप अल्लाह को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सकते, तुम उसको कोई नुकसान नहीं कर, तुम्हें लग रहा है कि हाँ अगर हम अल्लाह की फौज है हम नहीं लड़ेंगे तो अल्लाह जो है वो यानी हार जाएगा, जैसे काफिर सोचते थे। अल्लाह अकबर, यानी सख्त अल्फाज में अल्लाह ताला ने मुसलमानों को भी तंबीह की है, ठीक है। अब ये कहाँ, अब ये कौन सी बात शुरू हो गई है यहाँ से? हाँ, ये वही जो था ना तबूक, जंगे तबूक की बात शुरू हो गई, अब उनकी तैयारी के बारे में, ठीक है। अब रोमन जो एम्पायर था, रोम के जो ईसाई बादशाह हेराक्लिस और हरकल उर्दू में, उसके बारे में इतला मिली कि वो मुसलमानों के खिलाफ लड़ाई की तैयारी कर रहा है, ठीक है। अब ये कब की बात है? 9 हिजरी की बात है। इससे पहले 8 हिजरी में जंगे मोता हो चुका था, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में ही। वैसे तो खैर ये भी उनका ही जमाना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो शुरू में बात कहाँ से शुरू हुई थी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो 7 हिजरी में जब सब तरफ पैगाम पहुंचाया ना, यानी अल्लाह का पैगाम सब तरफ पहुंचाया, अरब से बाहर भी, तो रोमन्स को पर्शियंस को भी भेजा। अब उस वक्त इन्होंने क्या किया कि रोम का जो एक एरिया था वहां पे जो पैगाम लेके गया था सहाबी रजी अल्लाह तआला अन्हु, उनको शहीद कर दिया। ना सिर्फ के माना नहीं, बादशाह तक तो खैर पहुंचने ही नहीं दिया, तो उनको शहीद कर दिया। अब अगर मानना नहीं है तो ठीक है, इसको वापस भेज दें, लेकिन शहीद मार देना जो है ना ये लड़ाई का ऐलान होता है काइंड ऑफ। तो फिर आप ने उसका बदला लेने के लिए 8 हिजरी में जो भेजा ना, जिसको जंगे मोता हम कहते हैं, जंगे मोता, तो
तो वो सिर्फ 3,000 मुस्लिम थे, लेकिन आप ने भेजा और वहां मुकाबले के लिए 2 लाख फौज थी 3,000 के मुकाबले के लिए। तो ये वाला पहला इंसिडेंट हो चुका हुआ था। अच्छा, अब वो 3,000 भी जो खालिद बिन वलीद की सरकर्दगी में ऐसा लड़े माशाल्लाह के जो रोमन्स थे वो परेशान हो गए एकदम। और फिर जो है ना दोनों फौजें, क्योंकि कुछ देर लड़ाई चलती रही, कुछ दिन चलती रही, बल्कि जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भेजे थे 3 लीडर बना के आर्मी के, वो तीनों शहीद हो चुके थे। और फिर चौथे जो थे वो हजरत खालिद बिन वलीद को उस वक्त चुन चुना लोगों ने, क्योंकि हजरत खालिद बिन वलीद बिल्कुल नए नए मुसलमान हुए थे, पिछले ही साल इस्लाम कबूल किया था उन्होंने 7 हिजरी में, या 8 हिजरी की बात बता रही हूँ। तो इसलिए उनको नहीं हेड ऑफ आर्मी स्टाफ नहीं बनाया था, बल्कि जो फौज के जो 3 अलग बनाए थे वो शहीद हो गए, फिर इनको चूज किया गया। इन्होंने फिर मतलब अपनी जो टैक्टिक्स उनकी जंग की होती थी वो लड़ी, तो फिर ये वो थोड़े रोमन परेशान हो गए। अब क्या हुआ कि इन्होंने भी, इनकी स्ट्रैटेजी यही थी खालिद बिन वलीद के वापस ले आए, और वो भी वापस चले गए। ठीक है, रोमन्स भी थोड़ा थोड़ा पीछे हटना शुरू हो गए, और फिर मुसलमान भी पीछे हट के तो ये चले गए। ठीक है, लेकिन ये एक तरह से रोमन्स की शिकस्त थी कि 2 लाख फौज होके वो 3,000 मुसलमानों को खत्म नहीं कर सके। ठीक है, तो एनीवेज वो एक जो गुस्सा था ना उनके अंदर वो था, ठीक, तो उसी को निकालने के लिए फिर उसने 9 हिजरी में दोबारा जो था ना ईसाई बादशाह रोम का हरकल, उसने दोबारा मुसलमानों के खिलाफ लड़ाई की तैयारी शुरू कर दी। ठीक है, अब जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता चला तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तैयारी का हुक्म दे दिया, अनाउंसमेंट हो गई कि जो है रोमन्स के खिलाफ निकल रहे हैं तो आए जिहाद के लिए ज्वाइन करें, और मालो दौलत भी इकट्ठा है। मालो दौलत मतलब जाहिर है राशन वगैरह, जो इतना लंबा दूर का सफर था तो उसके लिए जाहिर है रास्ते के लिए अनाज चाहिए था, गजा चाहिए थी, वहां के लिए चाहिए था, पता नहीं कितना स्टे करना पड़ता। तो ये सारा मतलब माल भी, जब भी जिहाद के लिए निकलना है माल भी चाहिए, असला भी चाहिए, खाना पीना चाहिए, सवारियां चाहिए, और फिर लोग भी चाहिए। ठीक है ना, तो कितनी तैयारी। तो आप सजा ने हुक्म दे दिया। अब सख्त गर्मी का मौसम था, सफर लंबा था, बाज मुसलमानों और मुनाफिकीन पर ये हुक्म बहुत मुश्किल उनको लगा, जिसका इजहार इस आयत में किया गया है, और उन्हें डांटा गया है यहाँ पे। ये जंग जंगे तबूक कहलाती है, जो हकीकत में हुई नहीं। अच्छा, हुआ क्या था फिर? सुबहान अल्लाह, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना लश्कर तैयार करने में कामयाब हो गए? 30,000, 30,000, 30, 30। और उससे पीछे, एक साल पीछे कितना था? 3,000। ठीक है, अच्छा, तो अब ये 30,000 जब वहां पहुंचा लश्कर, तो मैं कह रही थी, आपको बता रही थी कि 3,000 को वो हरा नहीं सके, जिसका गुस्सा निकालने के लिए अगली जंग की तैयारी की। तो अब जब उन्होंने 30,000 देखा तो उनके तो होश ही उड़ गए, और वो जंग के लिए आए ही नहीं, मैदान में अपियर ही नहीं हुए। ठीक है, तो 20 रोज मुसलमान जो थे ना मुल्के शाम, जो शाम का इलाका उस वक्त रोमन एम्पायर के अंडर था, तो वहां पे वो 20 रोज तक जो था ना वहां पे स्टे किया उन्होंने, वहां गए स्टे किया कि आए मुकाबला करें, लेकिन नहीं आया कोई, तो फिर आपस में वापिस आ गए। ठीक है, इसको जैश जैशुल उसरा कहा जाता है। जैश का मतलब तो लश्कर, और उसरा का मतलब तंगी। ठीक है ना, युसरा उसरा तंगी और आसानी, युसर आसानी और उसर तंगी। तो क्यों इसको कहा गया? क्योंकि इस लंबे सफर में इस लश्कर को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा, काफी तंगी हुई। और अभी जो अल्लाह ताला कह रहे हैं कि साकल तुम, यानी तुम सुस्ती करते हो, ऐसे लग रहा है पीछे रहना चाहते हो, और इसका मुजाहरा बाज लोगों की तरफ से हुआ था, लेकिन इस को सबकी तरफ मंसूब कर दिया गया। यानी मतलब किसी का नाम लेके नहीं कहा कि तुम्हारे जो है कदम जमीन के साथ ही लगे जा रहे हैं, तुमसे उठाए ही नहीं जा रहे कदम जिहाद के लिए ना, सबको मतलब ओवरऑल करके बात कर दिया, किसी का नाम लेके उसको इंसल्ट नहीं किया अल्लाह ताला ने। ओवरऑल बात कर दी जाती है, फिर हर एक जन अपने अपने गिरबाने में खुद ही झांक लेता है कि कहीं मैं तो ऐसा नहीं हूँ। ठीक है, अच्छा, बहरहाल, तो अब बात करते हैं कहाँ से, यहाँ पे, बल्कि
तो अब अल्लाह ताला, अब हमें क्लियर हो गया थोड़ा सा कि लंबा सफर है, गर्मी बहुत है, पीछे इवन फसलों की कटाई का टाइम है, आगे रोमन जो है 2 लाख आ गए थे, उन इतनी बड़ी दुश्मन से मुकाबला है, ठीक है, इतनी बड़ी तादाद दुश्मन की। तो ये सारी चीजें थी कि कुछ जो मुसलमान थे ना वो रिलक्टेंट हो रहे थे, कुछ जरा घबरा रहे थे कि हमें जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए, बहाने करने लग गए कुछ उसमें से। मुनाफिक तो खैर उन्होंने तो किए ही किए, लेकिन कुछ मुनाफिक भी फिर खैर साथ गए। बहरहाल तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि इल्ला तगफिरु युअज़्ज़िबकुम, अगर तुम ना निकले तो अल्लाह ताला तुम्हें अजाब देगा, अजाबन अलीमा, दर्दनाक अजाब, वयस्तबदिल कौमन कौमन गैरकुम, और तुम्हारे अलावा दूसरों को बदल देगा, ठीक है, तुम्हें हटा के दूसरे लोगों को ले आएगा जो नहीं डरेंगे। वला तदुर्रुहु शैया, और अल्लाह को कुछ नुकसान भी नहीं पहुंचा सकते तुम। वल्लाहु अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह ताला हर चीज पर कुदरत रखने वाला है। इल्ला तंसुरुहु फकद नसरहुल्लाहु इज अखरजहु अल्लज़ीना कफरू, अगर तुम उसकी मदद नहीं करोगे, उसकी किसकी, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, अल्लाह ताला कह रहे हैं मुसलमानों से कि अगर तुम उसकी मदद नहीं करोगे, हु की ज़मीर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ जा रही है, फकद नसरहुल्लाह, तो अल्लाह ताला ने तो यकीनन उसकी मदद की थी। इज अखरजहुल्लज़ीना, जब निकाला था उन लोगों को, कफरू जिन्होंने कुफर किया था, सानियत नहीं दो में से दूसरा, इज हुमा जब वो दोनों थे, बिलगारी गार में, यानी हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु, दूसरे कौन थे दो गार में, हजरत अबू बकर और हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, दोनों ने हिजरत की थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोका हुआ था उनको, और फिर जब हुक्म आया तो आपने उनके साथ हिजरत की। दोनों गार में थे, पनाह लिए गारे सौर में, जाते हुए मदीना की तरफ जाते हुए, इज यकूलु लिसाहिबिही, जब वो अपने साहिब से, अपने साथी से कह रहा था, यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और साथी कौन थे, अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु, ला तहज़न इन्नल्लाह मअना, तुम गम ना करो, अल्लाह हमारे साथ है, यानी हजरत वो ना गार में पनाह ली हुई थी ना उन्होंने, तो फिर ऊपर जब वो ढूंढते ढूंढते उनको पहुंचे तो वो बिल्कुल ऊपर पहुंच गए पहाड़ पर। तो हजरत अबू बकर कह रहे हैं कि अगर वो जरा सा झांक ले नीचे तो उनको गार नजर आ जाएगा और हम मिल जाएंगे उनको, तो यानी हजरत अबू बकर थोड़ा परेशान हो रहे थे। तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको तसल्ली दी ये कह के कि गम ना करो, अल्लाह हमारे साथ है। फअंजलल्लाहु सकीनतहु अलैहि, फिर अल्लाह ताला ने उन पर अपनी सकीनत नाजिल कर दी, वअय्यदहु बिजुनूदिन लम तरौहा, और फिर अब ऐसे लश्करों से उनकी मदद की जिनको वो नहीं देख सकते थे। वजाअला कलिमतल्लज़ीना कफरू, और बना दिया अल्लाह ताला ने कलिमा उन लोगों का जिन्होंने कुफर किया, सुफला नीचे, यानी उनकी बात, उनको उनको पस्त कर दी, उनकी बात को अल्लाह ने पस्त कर दिया। कलिमतुल्लाही, और अल्लाह का कलिमा, हियल उलिया, यही बुलंद रहेगा। वल्लाहु अजीजुन हकीम, और अल्लाह ताला खूब यानी अजीज है, गालिब है और हिकमत वाला भी है। इन्फिरु खिफाफं व थिकाला, निकलो खिफाफन हल्के फुल्के, व थिकाला और भारी, यानी हल्के फुल्के हो तो भी और भारी भरकम हो तो भी, वजाहिदु भी अम्वालिकुम व अनफुसिकुम, और जिहाद करो अपने मालों के साथ और अपने नफ्सों के साथ, फी सबीलिल्लाह, अल्लाह की राह में, दालिकुम खैरुल्लकुम, ये बेहतर है तुम्हारे लिए, इन कुंतुम तअलमून, अगर तुम जानते हो। लो काना आरबन, अगर होता, लो काना आरबन करीबन, अगर ये जो फायदा है ये करीब का ना होता, वसफरन कासिदन, और अगर ये जल्द वसूल होने वाला यानी होता, मालो सवाब होता, और हल्का सा सफर होता, सफरन कासिदन, हल्का सा सफर होता, लत्तबाऊ का, तो आपके पीछे आपकी पैरवी जरूर करते। वलाकिन बाउदत अलैहिम शुक्का, लेकिन उन पर तो दूरी और दराज की मुश्किल पड़ गई, यानी उनको लग रहा था इतना मुश्किल, इतना दूर का सफर, इतनी गर्मी में जाना है, ठीक है, तो उन पर ये मशक्कत पड़ गई उनको दूरी की। वसयहलिफूना बिल्लाही, और वो कस्में, अब अल्लाह ताला कह रहे हैं वसयहलिफूना अन करीब, वो कस्में खाएंगे अल्लाह की, लविस्तना, अगर अलबत्ता हमारे अंदर इस्तेआत होती, ला खरजना, तो यकीनन हम निकलते, माकुम तुम्हारे साथ, युहलिकूना अनफुसहुम, वो हलाक करते हैं अपने नफ्सों को, वल्लाहु या आलमु,
इन्ना हमला का अदिबून, और अल्लाह ताला खूब जानता है कि बेशक वो झूठे हैं। ठीक है, वो अल्लाह की कसमें खा खा के कह रहे हैं कि अगर हम में कुव्वत ताकत होती तो हम जरूर आपसे सलम के साथ निकलते, यानी बहाने बना रहे हैं। तो अल्लाह ताला ने फरमाया ये अपनी जानों को खुद ही हलाकत में डाल रहे हैं, पहले निकले नहीं, अब झूठ बोल रहे हैं। ठीक है, क्योंकि अल्लाह ताला को तो इनके झूठा सच्चा होने का सारा पता है, तो ये अपने आप को ही हलाकत में डाल रहे हैं झूठ बोल के। फर्दर अफ़ल्लाहु अन्का, अल्लाह ताला ने माफ कर दिया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, लिमा अज़िन्ता लहुम हत्ता, अल्लाह तुझे माफ करे। अच्छा, ये दुआ है, अल्लाह ने माफ कर दिया है ना, तो जैसे हम कहते हैं जजाक अल्लाह, अल्लाह ने तुम्हें जजा दे दी, या कोई बिबारक अल्लाह या हयाक अल्लाह, ये सारे जो है पास के सीगा है, उसी तरह अफ़ल्लाह ये अल्लाह तुझे माफ करे, ये दुआया कलीमा है। ठीक है, या आपने क्यों नहीं उनको इजाजत दी यहाँ तक के ये तबय्यन लक अल्लज़ीना सदक़ू व तअलमुल काज़िबीन, कि आप जो है वो उनको जान लेते कि उनमें से सच्चे कौन है, और ताकि आप झूठों को भी पहचान लेते उनमें से। ला यस्तअज़िनुक अल्लज़ीना यु'मिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, नहीं इजाजत तलब करेंगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो लोग जो ईमान लाए अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर, युजाहिदू बि अमवालिहिम अनफुसिहिम, के वो जिहाद करें अपने मालों और अपने नफ्सों के साथ। यानी जो तो ईमान वाले हैं वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत नहीं मांगेंगे, इजाजत कौन मांगेंगे, जो कमजोर ईमान वाले हैं, जो मुनाफिक हैं। ठीक है, वो आपसे इजाजत तलब नहीं करेंगे। वल्लाहु अलीम, किसकी जिस चीज की इजाजत, वापस जाने की या जिहाद में पार्टिसिपेट ना करने की। वल्लाहु अलीम बिल मुत्तकीन, और अल्लाह ताला मुत्तकियों को खूब जानता है। इन्नमा यस्तअज़िनुकल्लज़ीना ला यूमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर, बेशक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इजाजत तो वो मांग रहे हैं जो अल्लाह पर और आखिरत के दिन पर ईमान नहीं रखते। वरताबत कुलूबुहुम, और उनके दिल जो है वो शक में पड़े हुए हैं। हाँ, वरताबत कुलूबुहुम फहुम फी रैबिहिम, उनके दिल शक में पड़े हुए और वो अपने ही शक में, ये तरद्दुदून सरगर्दां हैं, मुतरद्दिद हैं, यानी तरद्दुद में पड़े, फिक्र में पड़े हुए, सोच रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि क्या करें। वलव अरादुल खुरूजा, और अगर उनका इरादा जहाद के लिए निकलने का होता, लअअद्दू लहू उद्दतन वलाकिन करिहल्लाहु बिआसहुम फसब्बतहुम वकील क़ुउदू मअल क़ाइदीन। और अगर उनका इरादा जहाद के लिए निकलने का होता तो वो सफर के लिए सामान की तैयारी रख करके रखते, लेकिन अल्लाह को उनका उठना पसंद ही नहीं था। फसब्बतहुम, तो अल्लाह ने उन्हें उस हरकत से ही रोक के रखा। वकील कुउदू, और कहा गया उनसे कि तुम बैठ जाओ, माल कायदीन बैठे रहने वालों के साथ, यानी उनके दिल में जो एक थी ना नापसंदीदगी जिहाद के खिलाफ, तो उसकी वजह से फिर अल्लाह को पसंद नहीं, क्योंकि अल्लाह थोड़ी मोहताज है लोगों के, कि अगर इतने लोग ना निकले तो जो है वो मुसलमानों को फतह नहीं हो सकती है ना, तो ये तो खुशी से निकलना था उनको, जो अगर दिलों में उनके थोड़ा वो था लेजीनेस और नापसंदीदगी, तो अल्लाह ने फिर उनको नहीं निकाला, ने कहा बैठे रहो, तो फीक ही नहीं अल्लाह ने दी। लो खराजू, अगर वो निकलते, फीकुम तुम में, मा ज़ादूकुम इल्ला खबाला, तो ज्यादा ना करते तुम्हें सिवाय फसाद के, यानी अगर निकल भी जाते तुम्हारे साथ तो फसाद में ही इजाफा होता, यानी वहां जाके भी तुम्हारे लिए प्रॉब्लम्स ही करते, ये जो कमजोर ईमान वाले और ये जो मुनाफिक थे। वला औदाउ, और अगर खिलालकुम ये बगूनकुमुल फितना, बल्कि तो ये, और ये तो हो गया ना कि वो ना ज्यादा करते मगर फितना ही। वला वला औदाउ खिलालकुम, बल्कि तुम्हारे दरमियान खूब घोड़े दौड़ा देते, ये बगूनकुमुल फितना, तुम्हें फितने में डालने की तलाश करते, यानी तुम्हारे भी कदम उखाड़ने की कोशिश करते, तुम्हारे अंदर भी इख्तलाफात पैदा करने की कोशिश करते, अगर ये मुनाफिक चले जाते तुम्हारे साथ।
वफीकुम समाउन लहुम, और तुम्हारे दरमियान मौजूद हैं जो उनके लिए कान लगाकर बात सुनते हैं, यानी खुद उनके मानने वाले, खुद उनके जासूस तुम्हारे अंदर मौजूद हैं। तो वो जासूसियां करके तुम्हारे दुश्मनों के साथ मिलके नुकसान पहुंचाने ही की तुम्हें कोशिश करते हैं, अगर वो निकल भी जाते। वल्लाहु अलीमुम बिज़्ज़ालिमीन, तो अल्लाह ताला ने उनको निकलने की तौफीक ही नहीं दी फिर। वल्लाहु अलीमुम बिज़्ज़ालिमीन, अल्लाह ताला खूब जानता है जालिमों को। यकीनन इससे पहले भी वो फितने की तलाश में रहते, मिन कबल इससे पहले भी। वकल्लबू लकल उमूर, और तेरे लिए कामों को उलट पलट करते रहते हैं। हत्ता जा अल हक, यहाँ तक के हक आ पहुंचा। वज़ाहर अम्रुल्लाहि वहुम कारिहून, और अल्लाह का हुक्म गालिब आ गया और वो वहुम कारिहून, और वो नाखुशी में ही रहे। यानी ये मुनाफिकीन, तो जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना में, जब से आप मदीना में हैं, है ना, अब तो 9 हिजरी आ गई, जब से आप मदीना में हैं 1 हिजरी से, ये मुनाफिक आपके खिलाफ चालें करते रहते हैं, फितने तलाश करते रहते हैं, आपके मामलात को बिगाड़ने की कोशिश करते रहते हैं। हत्ता के बदर में अल्लाह ताला ने आपको फतह अता फरमा दी, जो इनके लिए बहुत ही नागवार गुजरी। इसी तरह जंगे उहद के मौका पर भी इन मुनाफिकीन ने ही रास्ते में वापस होकर, जो अब्दुल्ला बिन उबई 300 लेके वापस आ गया था, हमने पूरी डिटेल पढ़ ली है, तो तब भी आप के मुश्किल पैदा करने की कोशिश की, और उसके अलावा हर मौका पर जो है ना बिगाड़ ही पैदा करने की कोशिश की। हत्ता के मक्का फतह हो गया और अक्सर अरब मुसलमान हो गए। अब जिस पर ये कफे अफसोस मलते हैं, अब इनको अफसोस ही है उस पर भी। तो इनको वहम कारीहून और वना खुश हैं, अल्लाह की मदद आती रही, मुसलमानों की हिफाजत भी होती रही, उनको गलबा भी मिलता रहा। वमिनहुम मन यकूलू, और उनमें से कुछ ऐसे हैं जो कहता है कि उनमें से कोई ऐसा भी है जो कहता है, इज़न ली, इजाजत दे दीजिए मुझे, वाला तफ्तिन्नी, और मुझे फितना में ना डालिए। अला फिल फितनति सकातू सकातू, तो आगाह हो, खबरदार कि फितना में तो वो पड़ चुके हैं। वह इन जहन्नम लमुहीतुम बिल काफिरीन, और जहन्नम तो अलबत्ता घेर लेने वाली है काफिरों को। अब ये कौन है उसमें से जो कहता है कि मुझे फितने में ना डालिए, इसका एक मतलब तो ये है, कोई भी रैंडम शख्स जो आके जो एक्सक्यूजेस दे रहा था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तबूक में ना जाने की, तो वो कहता कि अगर आप मुझे इजाजत नहीं देंगे तो मुझे बगैर इजाजत के रुकना पड़ेगा। ठीक है, अगर आप मुझे रुकने की इजाजत नहीं देंगे तो मुझे बगैर इजाजत के रुकना पड़ेगा, जो कि सख्त गुनाह होगा, तो इसलिए मुझे मुझे इस फितने में ना डालें, उस गुनाह के फितने में ना डालें, एक मतलब ये हो सकता है। दूसरा मतलब फितने का हलाकत है, यानी मुझे साथ ले जाकर हलाकत में ना डालें। जैसे मैंने आपसे कहा कि वो 2 लाख का आ गया था लश्कर 3,000 के मुकाबले में, तो अब पता नहीं और दोबारा ना तैयार करके और बड़ा लश्कर आ जाए तो मरना ही है उधर जाके, तो मुझे हलाकत में ना डालें। अच्छा, एक तो तादाद के हिसाब से भी हो सकता है। अच्छा, दूसरा जो है, एक और हलाकत क्या है कि जद बिन कैस ने अर्ज किया कि मुझे साथ ना ले जाएं, क्योंकि रोम की औरतों को देखकर मैं सबर ना कर सकूंगा। इस पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रुख फेर लिया, उनको बिल्कुल पसंद नहीं आई वो बात, आपने रुख फेर लिया और फिर इजाजत दे दी उसको कि ठीक है तुम नहीं जाना चाहते, तो मजबाद में ये आयत नाजिल हुई। अल्लाह ताला ने फरमाया फितने में तो वो गिर चुके हैं, यानी जिहाद से पीछे रहकर, यानी अपने दिल में जो वो शैतान की वसवसों को फॉलो कर रहे हैं और जहाँ से पीछे रह रहे हैं और एक्सक्यूजेस दे रहे हैं, तो फितने में तो पड़ गए हुए हैं, शैतान ने फितने में तो उनको डाल लिया हुआ है। ठीक है, तो हाँ, तो फिर अल्लाह ताला ने अनाउंस कर दिया उनका रिजल्ट कि मरने के बाद उनके लिए जहन्नम है जो उनको घेर लेने वाली है। इन तुसिब का हसनतुन तसुहुम, अगर आपको कोई आपसे को कोई भलाई मिल जाए तो उन्हें वो बुरा लगता है। व इन तुसिब का मुसीबत, और अगर आपको कोई परेशानी पहुंचे, कोई बुराई पहुंचे, यकूलू वो कहते हैं, कद अखदना अमरना मिन कबल, कि हमने तो अपना मामला पहले से दुरुस्त कर लिया, हमने तो पहले से अपना ठीक करके रख लिया। वहुम फरिहून, और वो फिर जाते हैं फारिहून खुशी खुशी। अल्लाह अकबर, यानी जब मुसलमानों पे कोई मुसीबत आती है तो कहते हैं हाँ शुक्र है हमने तो पहले ही साइड पे थे हम तो, और फिर वो फिर जाते हैं और बड़े खुश होते हैं उस पे कि हाँ हम बड़े कामयाब रहे, हमने मतलब नुकसान से हम बच गए। कुल लन युसीबना, कह दीजिए कि नहीं पहुंचती हमें कुछ भी, इल्ला मा कतब अल्लाह लना, कि मगर वो अल्लाह ने हमारे लिए लिखा होता है।
हुआ मौलाना, वही हमारा मौला है। वा अल्लाह फलयतवक्कल मोमिनीन, और मोमिनों को अल्लाह पर ही भरोसा करना चाहिए। यानी ये जो खुश हो रहे हैं ना कि हम बच गए, तो इनको खुश होने की जरूरत नहीं, अल्लाह ने जो लिखा है या जो मुसलमानों के लिए बेहतर है, जहां जहां जब जब अल्लाह ताला वही उनको देगा। कुल हल तरबसून बिना, कह दीजिए कि तुम हमारे बारे में जिस चीज का इंतजार कर रहे हो, नहीं तुम इंतजार करते, इल्ला इहदल हुस्नैन, हुस्नैन, मगर वो तो दो भलाइयों में से एक है जिसका तुम हमारे बारे में इंतजार करते हो। युसीबकुमुल्लाहु बिअज़ाबिन मिन इंदिही, अच्छा सॉरी, तो वो दो भलाइयों में से एक भलाई है। वनहनु नतरब्बसु बिकुम, और हम भी इंतजार करते हैं तुम्हारे बारे में, युसीबकुमुल्लाहु के अल्लाह ताला पहुंचाए तुम्हें, बिअज़ाबिन मिन इंदिही के अल्लाह ताला तुम्हें अपने पास से, उसके पास से अल्लाह ताला तुम्हें कोई सजा दे। औ बी आई दी ना, या हमारे हाथों, आप भी उन काफिरों को कह दें कि हम, तुम तो हमारे बारे में इंतजार कर रहे हो, लेकिन हमें वो जो भलाइयां ही हैं जिसका तुम इंतजार कर रहे हो, यानी अपनी तरफ से तो वो मुसलमानों की शिकस्त और नाकामी का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन जो है ना वो भलाई ही मिलेगी, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू अल्लाह ताला ने कहलवाया, ठीक है, कि वो दो भलाइयों में से एक भलाई है जो हमें मिलेगी, और हम तुम्हारे हक में इसका इंतजार करते हैं कि या तो अल्लाह ताला तुम्हें अपने पास से कोई अजाब दे दे, या फिर हमारे हाथों अजाब दिलवाए शिकस्त की सूरत में। फतरब्बसू, बस तुम भी इंतजार करो, इन्ना मअकुम मुतरब्बिसून, बेशक हम भी तुम्हारे साथ इंतजार करते हैं। कुल, कह दीजिए, अनफिकू, खर्च करो, तौअन औ करहन, खुशी से या ना खुशी से, लन युतकब्बल मिनकुम, तुमसे हरगिज कबूल नहीं किया जाएगा, इन्नकुम कुंतुम कौमन फासिकीन, बेशक तुम तो नाफरमान कौम हो। यानी तुम चाहे ना चाहे दिखावे के लिए ऐसे करके ले आओ ना, चाहे खुश खुशी लेके आओ, दिल में निफाक है, या दिखावे के लिए नापसंदीदगी से लेके आओ, अल्लाह हरगिज कबूल नहीं करेगा, क्योंकि फासिक लोग हो तुम। वमा मनाअहुम, और नहीं मना किया उनको, अंत तो कबल मिनहुम नफकातुहुम, के उनसे उनके नफकात को, उनके जो खर्च करते हैं वो उसको कबूल किया जाए, इल्ला अन्नहुम कफरू, मगर इस बात के कि वो काफिर हैं, बिल्लाही बिरसूली, अल्लाह के और उसके रसूल के, ठीक है, तो जो उनकी खर्च कबूल नहीं होगा ना, कि अब ऊपर जो अल्लाह ताला ने कहा चाहे खुशी से करो ना खुशी से करो, कबूल नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो इसकी क्या वजह है? क्योंकि वो काफिर हैं अल्लाह और उसके रसूल के, वला या अतुना सला, और वो नमाज की तरफ भी नहीं आते, वल इल्ला वहुम कुसाला, मगर नमाज की तरफ भी नहीं आते, मगर ये कि वो इस हाल में कि वो सुस्त होते हैं, यानी नमाज भी पढ़ते हैं तो सुस्ती के साथ पढ़ते हैं, वला युनफिकून इल्ला वहुम कारिहून, और खर्च भी करते हैं तो नापसंदीदगी से खर्च करते हैं, यानी दिल में तो अल्लाह और उसके रसूल पे ईमान है ही नहीं, ठीक है, वो तो दिल का मामला है, और जो बज़ाहिर अपने आमाल भी करते हैं, नमाज ज़कात वगैरह खर्च करते हैं या सदका वगैरह देते हैं, तो वो भी नमाज सुस्ती से और सदका बड़ी बेदिली से देते हैं, मजबूरी में देते हैं, ठीक है, तो इसलिए अल्लाह को तो जरूरत नहीं है ना ऐसी चीजों की, तो अल्लाह कबूल नहीं करेगा। फला तो अजीब का अमवालहुम वला औलादहुम, आपको बस खुश ना करें या हैरान ना करें या ताज्जुब में ना डालें उनके माल और उनकी औलाद, इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुअज्जिबहुम बिहा फिल हयातिद दुनिया, बेशक अल्लाह ताला चाहता है कि उन्हें इसके साथ दुनिया की जिंदगी में भी अजाब दे, व तज़हक़ अनफुसुहुम वहुम काफिरून, और तज़हक़ अनफुसुहुम, और उनकी कुफर में ही उनकी जाने, कुफर की हालत में ही उनकी जाने निकल जाएं, व यहलिफून बिल्लाही, और वो अल्लाह की कस्में खाते हैं, इन्नहुम लमिनकुम, ये अल्लाह की कसम खा कर कर कहते हैं कि ये तुम्हारी जमात के लोग हैं, यहलिफून बिल्लाही इन्नहुम लमिनकुम, हाँ वो कसम खा कर कहते हैं कि बेशक ये तुम में से ही है, तुम्हारी जमात के लोग हैं, वमा हुआ मिनहुम, हालांकि वो उन तुम में से नहीं है, वलाकिन्नहुम लेकिन अल्लाह ताला, वलाकिन्नहुम कौमुन यफराकून, लेकिन वाला कि नाम, लेकिन वो लोग हम कौमुन यफराकून, वो कौम है डरपोक, यहाँ लिखा हुआ कौमुन यफराकून,
हालांकि वो दरअसल तुम्हारी दरअसल तुम्हारे नहीं, बात सिर्फ इतनी है कि ये लोग डरपोक हैं, ये फ्राकों डरपोक हैं। ठीक है, कसम खा खा के कहते हैं कि हम तुम्हारे से, लेकिन तुम्हारे से नहीं, अल्लाह ताला ने बता दिया है। लो यजिदून मलजन औ मगारातिन, अगर वो पाए कोई मलजा, कोई बचाव की जगह, औ मगारातिन या कोई गार, ठीक है, कोई भी ठिकाना या कोई गार, औ मुद्दखलन या वो कोई भी सर घुसाने की कोई जगह पा लें छोटी सी जिसमें अपना सर घुसा लें वो बचने के लिए, लवल लव इलेही, तो वो भी इसी तरफ लगाम तोड़कर, वहुम यजमहून, और वो यानी लगाम तो मच यजमहून का मतलब है कि लगाम तोड़कर भागना, लवल लव इलेही वहुम यजमहून, अगर वो कोई छोटी सी जगह भी पा लें सर घुसाने की बचने की तो उसकी तरफ फिरेंगे, उसकी तरफ भागेंगे। ठीक है, और इस तरह जैसे कोई लगाम तोड़कर भागता है अपनी, इस तरह भागेंगे जैसे बंधे हुए थे और अब उनको जो है ना जगह मिल गई और उधर भाग के वो चले जाएंगे। वमिन हम मई यलमिज़ुक, और इनमें से यलमिज़ुक फी सदाकात, हाँ यलमिज़ुक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इल्जाम लगाते हैं, उनमें से कुछ ऐसे भी हैं जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इल्जाम लगाते हैं, फिर सदाकात सदाकात के बारे में, यानी जो खैरात जो सदाकात आपके पास जमा होते हैं उनकी तकसीम के बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इल्जाम लगाते थे। वो नाउज़ु बिल्लाह सुम्मा नाउज़ु बिल्लाह, फइन उतू मिनहा, बस अगर उनको दिया जाए उसमें से, उन सदाकात में से अगर ज्यादा जो है ना उनको मिले, उन मुनाफिकों को, रघु, तो वो इस पे खुश हो जाते हैं। व इल्लम युअपाउ, और अगर उनको ना दिया जाए मिन्हा उसमें से, इदा हुम यसखतून, तो उस वक्त फिर वो नाराज हो जाते हैं और फिर वो बिगड़ जाते हैं। ठीक है, तो यानी वैसे जो है यानी जिस अगर कोई दूसरा नीडी है ज्यादा, उनको रसूलुल्लाह से सलम ज्यादा नहीं, तो आप पे इल्जाम लगाते हैं कि आप इंसाफ से नहीं करते। ठीक है, लेकिन इनको ज्यादा मिल जाएगा तो ये बड़े खुश होकर ले लेंगे उसको ज्यादा को। वलो अन्नहुम रबू, और अगर ये लोग राजी हो जाते, मा आताहुमुल्लाह व रसूलुहु, जो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दिया था, वकालू हसबुनल्लाह, और वो कहते कि काफी है हमारे लिए अल्लाह, सयुती सयुतीनल्लाहु मिन फदलिही व रसूलिही, तो अल्लाह, और वो कह देते कि अल्लाह हमें काफी, अगर ऐसा कह देते तो अल्लाह हमें अपने फजल से, और ये कह देते कि अल्लाह हमें फजल से अपने फजल से जरूर देगा और उसका रसूल भी हमें देगा, इन्ना इलल्लाही रागिबून, हम तो अल्लाह की जात से ही तवक्को रखने वाले हैं। यानी अगर ऐसा कंटेंटमेंट का इजहार करते बजाय आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे इल्जाम लगाने के, तो अल्लाह ताला यकीनन उनको दे भी देता। ये मैंने अपने से लगाया है कि अल्लाह ताला उनको दे भी देता, यानी उनको यूं कहना चाहिए था, यानी तवक्को ये है उनसे, इन्नमा सदाकातु लिलफुकरा, ये बेशक सदाकात तो फुकरा के लिए हैं, वल मसाकीन और मिसकीनों के लिए, वल आमिलीन अलैहा और उन पर अमल करने वालों के लिए, वल मुअल्लफति कुलूबिहिम, अमल करने वाले यानी जो कलेक्ट करते हैं। ठीक है, ये जकात के बारे में आयत है, बड़ी इंपॉर्टेंट आयत है। ठीक है, जहाँ पे जिक्र हुआ कि किस किस को ज़कात देनी है, सदकात लफ्ज कहा है, ठीक है, लेकिन जो इजमाए उम्मत है वो यही है कि सदका ज़कात के लिए भी सदका का लफ्ज इस्तेमाल किया जा सकता है। ठीक है, कुरान ने इसको इंटर एक्सचेंजेबली यूज किया है, सदके जो हम जिसको हमने जो कॉन्सेप्ट सदके का लिया हुआ है कि जो ऑप्शनल है ना, हम इस तरह इसको डिफाइन करते हैं जो ऑप्शनल है, और जकात को हम कहते हैं जो ऑब्लिगेटरी है, लेकिन कुरान ने उन दोनों को रिप्लेस किया है, दोनों मानों में यूज किया है दोनों लफ्जों को। अच्छा, यहाँ पे जकात के माने में इस्तेमाल हो रहा है, क्यों? क्योंकि ये जो हेड्स ऑफ एक्सपेंडिचर हैं ये सिर्फ जकात के ही है, सदका तो किसी को भी दिया जा सकता है ना, तो जो अल्लाह ने फिक्स कर दिया ना तो वो जकात के लिए फिक्स किया, ये सारी उम्मत का इस बात पर इजमा है। अच्छा, तो किसके लिए है वो जकात? फकीरों के लिए है, और मिसकीन फकीर कौन है? बिल्कुल जिसके पास कुछ नहीं है, मांग के वो खाता है। मिसकीन कौन है? जिसके पास है तो, लेकिन उसकी जरूरत से कम है, उसको यानी हेल्प चाहिए अपने जो है कुछ चीजें मैनेज करने के लिए। वल आमिलीन अलैहा, और उस पर अमल करने वाले, जो जकात को इकट्ठा करते हैं ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में, यानी जब जकात फर्ज हुई 2 हिजरी में, तो उसके बाद
फिर आप सल्लम खुद भेजते होते थे, यानी अपना कोई नुमाइंदा जो लोगों के पास जा जा के, डिफरेंट कबीलों के पास जाके उनसे उनके माल का हिसाब लगा के ज़कात कलेक्ट करके लाता था, और वो माले गनीमत में रखी जाती थी, और वहां से फिर जो भी जरूरतमंद होता था उसको वहां से तकसीम किया जाता था। ठीक है, तो जो वो ये काम करते हैं जो, और फिर जाहिर है कि ज़कात जो है वो कलेक्ट करना, और पूरा साल ये काम चलता रहता है ना, क्योंकि कभी किसी का एक साल पूरा हुआ तो कभी दूसरे का एक साल पूरा हुआ तो फिर तीसरे का एक साल पूरा हुआ, इसका कोई फिक्स महीना तो है नहीं, तो ये पूरा साल चलता रहता था। तो फिर वो अपॉइंट किए होते थे लोग, तो जाहिर है जब अपॉइंट किए हुए हैं और वो उसी काम में लगे हुए हैं, तो उनके घर वाले भी है ना जिन्होंने खाना पीना है, तो फिर उनको सैलरी के तौर पर वहां से माले गनीमत में से उनको भी उनके घर वालों की मदद की जाती थी। ठीक है, तो उसी माले गनीमत में से, तो इसीलिए आमिलीना अलैहा आ गया, जो वर्कर्स हैं उसके, ठीक है, जो उसके वसूल करने वाले हैं उनको उनकी सैलरी के तौर पर वो दी जाएगी। वल मुअल्लफति कुलूबुहुम, और उनके दिलों, और वो उनको भी देना चाहिए जिनके दिलों को उल्फत दिलों में डालनी हो, जिनके दिल पर चाए जान जाते हों, ठीक है, यानी उनके दिलों में उल्फत डालनी हो इस्लाम के लिए, यानी उनका जो है ना बहुत अच्छा रवैया है इस्लाम के लिए, लेकिन हो सकता है कि थोड़े फाइनेंशियली क्राइसिस की वजह से वो आने में डर रहे हैं, तो उनकी मदद कर दी जाए ताकि उनके दिल मायल हो जाए। वह फिर रकाब, और गर्दनों यानी जो गुलाम है उनको आजाद कराने के लिए, वल गारिमीना, और जो कर्जदार हैं उनका कर्ज अदा करने के लिए, वफी सबीलिल्लाह, और अल्लाह की राह में, यानी अगर कहीं जिहाद की जरूरत है तो उसमें भी जो है ज़कात से मदद की जा सकती है, वबनि सबील, और मुसाफिर की भी मदद की जा सकती है। इन सब के लिए हैं सदकात, यानी ज़कात की मनी जो है। और कुछ लोग कहते हैं क्या क्या सबको थोड़ी थोड़ी देनी चाहिए, नहीं, ठीक है, जो सही राजह बात है वो यही है कि मतलब ये सारे हेड्स बता दिए, इनमें से किसी एक हेड को भी आप दे दें, किसी एक मिस्कीन को भी पूरी अमाउंट दी जा सकती है, ठीक है, जो भी ज़कात की बनती है। लेकिन बेहतरीन तो वही था जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में था, कलेक्टिव ज़कात, ठीक है, उसमें से फिर जितनी जिसको एक बड़ी अमाउंट भी चाहिए, या किसी को कारोबार शुरू करा के देना है, किसी को किसी मतलब ऐसा ऐसी हेल्प जो उनको स्टेबल कर दे, उनको माशरे का एक यानी प्रोडक्टिव शहरी बना दे, ऐसी बड़ी हेल्प तो फिर उसी तरह मुमकिन है ना। या अगर कोई इंडिविजुअली भी है उसके पास इतनी ज़कात है सुभान अल्लाह के, इतना वो अमीर और इतनी ज़कात बनती है कि किसी पूरे का कोई बिजनेस इस्टेब्लिश हो सकता है उसके साथ किसी गरीब का, तो वो करके दे दे, तो बहरहाल। लेकिन कलेक्टिव ज़कात जो है वो ज्यादा बेहतर है कि किसी का कुछ बने तो सही ना, उससे फिर मतलब किसी की मदद सही तरह वाली हो, ये नहीं है कि दो चार मतलब कोई कोई 2 महीने का राशन उनका पड़ गया फिर अगले साल फिर वो ज़कात लेने के लिए रेडी रहे, हर साल वो ज़कात लेने के लिए रेडी, इस तरह नहीं। ज़कात का मकसद ये है कि मुआशरे में बेहतरी आए, फाइनेंशियल स्टेबिलिटी आए लोगों में। फरीदतुन मिनल्लाह, अल्लाह की तरफ से फर्ज है, जो मैं बात कर रही थी कि ये ज़कात के लिए है, उसका उसका प्रूफ यहाँ मिल गया कि फरीदतुन मिनल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से फर्ज है, ठीक है, तो जाहिर है कि फर्ज है कि इन्हीं इन्हीं को देना, तो फिर वो ज़कात है जो इन्हीं इन्हीं को दी जाती है, बाकी ऑप्शनल के लिए कोई उसमें नहीं है कैटेगरीज। वल्लाह, और अल्लाह ताला आलिमुन हकीम, जानने वाला बहुत हिकमत वाला है। आई होप कि ज़कात के रिलेटेड वो क्लियर हो गया होगा। वमिनहुम, और उनमें से कुछ ऐसे हैं, अल्लज़ीना युऊज़ूना नबिय्या, जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अज़ियत देते हैं, वयक़ूलूना, और वो कहते हैं हुवा उज़ुनुन, कि वो उज़ुन है यानी वो कान है, नाउज़ बिल्ला, मतलब क्या है कि कानों के कच्चे हैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कि जो भी आपको जाके कुछ बताता है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी बात सुन लेते हैं और उस पर यकीन कर लेते हैं, ऐसे कहते हैं उनमें से कुछ लोग, वही मुनाफिकों की बात हो रही है कि उनमें से कुछ ऐसे हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में इस तरह की बात करते हैं। कुल कह दीजिए, उज़ुनुन उज़ुनु खैरिल लकुम, कि उज़ुन है वो यही तुम्हारे लिए बेहतर है, कि वो हर एक की बात सुन लेते हैं और उस पर यकीन कर लेते हैं, यही तुम्हारे लिए बेहतर है, क्योंकि अगर वो ना सुनते तो फिर तो तुम भी पकड़े जाते। एनीवेज, कुल उज़ुनु खैरिल लकुम, यूमिनु बिल्लाहि व यूमिन मिनु लिल मुमिनीना व रहमतल लिल्लदीन आमनू मिनकुम, तो कह दीजिए कि उसका कान होना ही तुम्हारे लिए बेहतर है, भले के लिए है, वो अल्लाह पर ईमान रखता है और मुसलमानों की बात का यकीन करता है, यानी जो भी एक एज अ मुस्लिम उनको जाके जो भी कुछ कहेंगे वो यकीन करेंगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्योंकि इतनी पॉजिटिविटी थी उनके अंदर, और तुम लोग जो हो यानी छुपे हुए हो अंदर से मुनाफिक हो, ऊपर से तो इस्लाम का इजहार करते हो, तो ये बेहतर है कि तुम्हारी भी फिर वो बात सुन लेते, तुम्हारे लिए ही बेहतर है।
ठीक है। और मुझे एकदम ना अल्लाह अकबर पता नहीं क्यों कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन चूंकि रिलेट हम करते हैं ना कि हाँ जो उस वक्त था आज भी सिचुएशंस वैसी हो सकती हैं, आज भी स्टोरीज, आज भी लोग वैसे हो सकते हैं। सिचुएशंस यानी जो भी ईमान वाला होगा या जो भी सच्चे से चलना चाहेगा या जो भी अपने अंदर सच्चा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद प्योर थे पूरे, तो जो जितना खुद प्योर होता है वो दूसरों को भी वैसे ही समझता है। उसके लिए बहुत मुश्किल होता है दूसरों पे शक करना, उसको लगता है हाँ नहीं ठीक ही कह रहे हैं, जैसे मैं ठीक कहता हूँ, जब जो व्हाट आई से आई मीन इट, तो फिर जो दूसरा भी कह रहा है ही ऑल्सो मीन्स इट, बट ऐसा नहीं होता। तो अब ये खैर जाहिर है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी जैसे अल्लाह ताला वही के जरिए बता देते थे, या सम टाइम ना जो एक अच्छा लीडर होता है वो ये चाह रहा होता है कि मैं ट्रस्ट शो करूं अपनी टीम पर, ठीक है, हो सकता है कि वो उसी ट्रस्ट का लिहाज रखते हुए ही कुछ अगर गड़बड़ करना भी चाह रहे हैं तो ना करें कि हाँ भाई देखो हमारा लीडर जो है वो हम पे कितना ट्रस्ट करता है, आई नीड टू मेंटेन इट, मुझे उसको बरकरार रखना है ना। तो ये मतलब इस तरह से भी एट्रीब्यूट हो सकती है ये। तो मुझे ना याद आ गई, जैसे मैंने कहा ना कि मुझे याद आ गई, पता नहीं शेयर करना चाहिए कि नहीं, मैं कुछ दिन पहले ना इमरान खान का इंटरव्यू देख रही थी जो पुराना दिया हुआ है किसी को, पता नहीं 20 साल पुराना। तो वो जो इंटरव्यू कर रही थी एंकर, उन्होंने कहा कि आपको अपनी कौन सी ऐसी आदत है जिससे ज्यादा नुकसान पहुंचा है, तो उन्होंने पता है क्या जवाब दिया, उन्होंने कहा कि मैं लोगों पे ट्रस्ट कर लेता हूँ, मैं सबकी बात सुन लेता हूँ। अल्लाह अकबर, देखें। और वाकई, और ये प्रूफ भी हुआ, ये 20 साल कोई पुराना इंटरव्यू था, और आज प्रूफ भी हुआ कि उनके साथ कितने ऐसे लोग मिले हुए थे जो कि बस ऐसे ही थे, जो कि फिर छोड़ गए, मतलब छोड़ गए किसी भी वजह से छोड़ गए, वो प्रेशर नहीं ले सके या जो भी था तो वो छोड़ गए। या वैसे ही हो सकता है कि कुछ तो वैसे ही मुनाफिक निकले कि जो है वो पता नहीं किस वजह से साथ मिले हुए थे। एनीवेज बहरहाल, तो मुझे याद आ गया, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में ये अटमोस्ट क्वालिटी थी कि वो ट्रस्ट करते थे लोगों पर, ठीक है। तो अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि वो तो अल्लाह पर ईमान रखता है, मुसलमानों की बात का यकीन करता है, और ये हदीस भी है कि एक मुसलमान का काम है कि जब दूसरा मुसलमान उसको कोई बात कहे तो उसकी बात पर यकीन करे, ये हदीस भी है। मतलब हमें खुद ही एज्यूम नहीं करना अनटिल और अनलेस के बहुत स्ट्रॉन्ग एविडेंसेस हों किसी के मुनाफिक होने के, ठीक है। अगर आपके पास प्रूफ है कि हाँ वो बंदा गलत कर रहा है, आपकी जड़ें काट रहा है अंदर से, तो तब तो आप जो है वो उसके उससे डिस्टेंस रखें, वरना नॉर्मली अगर एक मोमिन कोई बात करता है तो दूसरे मोमिन का ये फर्ज है कि उसकी बात पर यकीन करे, ठीक है। यही एक ब्रदरहुड को जो है ना परवान चढ़ाने वाली बात है। बाकी अब जो मुनाफिक है फिर वो अल्लाह ताला क्या खुद ही जवाब दे होगा। अच्छा, तो वो रहमत है, व रहमत लिल्लदीन आमनु मिनकुम, और तुम में से जो ईमान वाले हैं ना उनके लिए भी वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत हैं। वल्लदीन यूदून रसूलल्लाहि लहुम अज़ाबुन अलीम, और जो लोग वो लोग जो अज़ियत देते हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। यहलिफून बिल्लाही, वो कस्में खाते हैं अल्लाह की, लकुम तुम्हारे लिए यानी तुम्हारे पास आके, लियुर्दूकुम ताकि तुम्हें खुश कर दें, ठीक है, तुम्हें तुम्हें राजी करने के लिए तुम्हारे पास आते हैं, अल्लाह की कस्में खाते हैं। वल्लाहु व रसूलुहु अहक्कु अन युर्दूह, और अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादा हकदार हैं कि उन्हें राजी किया जाए, इन कानू मुमिनीन, अगर वो ईमान वाले थे, अगर ये ईमानदार होते तो अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रजामंद करने के ज्यादा हकदार थे। अब ये लकुम जो है ना ये मोमिनों को कहा जा रहा है, क्योंकि लका नहीं है, सारे मोमिनों को कहा जा रहा है, यानी जैसे फ्रेंड्स फ्रेंड्स में आपस में आके एक दूसरे से बात करते हैं, तो जो मुनाफिक थे या आके बात करते थे मुसलमानों से कि देखो हम तो ऐसे हैं हम पे यकीन करो, और ताकि मुसलमान उनसे राजी हो जाए, मुसलमान भी कट ऑफ ना करें उनसे, ठीक है, तो उनको राजी करने के लिए कस्में खाते हैं। तो हालांकि अल्लाह ताला ने बताया कि अगर वाकई वो हकीकी मोमिन होते तो अल्लाह को राजी करने की कोशिश करते हैं ना, और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को राजी करने की कोशिश करते, क्योंकि अल्लाह पर तो उनका ईमान ही नहीं है, तो इसलिए उनका जो पूरा फोकस है ना वो दुनियावी चीजें हैं, दुनियावी साथी हैं कि जो मतलब उनको साथ रखें, वो कहीं नाराज ना हो जाए, कहीं उनको हटा ना दे उनसे, है ना, तो दुनियावी फोकस्ड ही है वो। लेकिन अगर वो वाकई मोमिन होते तो फिर तो उनके दिलों में अल्लाह ताला की रजा की तड़प होनी चाहिए थी ना, और अपने दिल से निफाक निकालते हो कि हाँ हमें तो अल्लाह को राजी करना है, ठीक है, अगर वो मोमिन होते। मेरा ख्याल यहाँ तक ही थे दोनों पोर्शन जो है, तो इंशाअल्लाह कल की क्लास में मिलते हैं।
سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ربنا تقبل منا، إنك أنت السميع العليم، وتب علينا، إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين. يا الله मेरे बताने में जो कुछ कमी बेशी हो गई या कुछ गलती हो गई, अब उसको अपनी रहमत से माफ़ फरमा और उसको हमारे दिलों से महव फरमा दे। और अगर कुछ सही बात मैं बता पाई हूँ तो उसको हमारे दिलों में मजबूत कर दे और हमें उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमा। आमीन। अल्लाह मंसूर المسلمين في فلسطين وفي كشمير وفي الشام وفي باكستان وافغانستان وفي كل مكان। अल्लाह ताला हर जगह जो मुसलमान है उन सब की रहमत, उन पे अपनी रहमत फरमाए, उनको गैब से मदद फरमाए, जिस जिसको जो जो मदद चाहिए, फाइनेंशियली चाहिए, मॉरली चाहिए, दीन की मजबूती में चाहिए। अल्लाह ताला सब मरीजों को शिफा अता फरमाए, फलस्तीन के मरीजों को अल्लाह ताला शिफा अता फरमाए। अल्लाह ताला उनकी गैब से मदद फरमाए, उनको साबित कदम रखे, उनकी शहादतों को कबूल फरमाए। या अल्लाह हमें हमारे असातिज़ा और पेरेंट्स के लिए सदका जारिया बना, और हमारे औलादों और हमारे शागिर्दों को हमारे लिए सदका जारिया बना। अल्लाह हम सब का खात्मा ईमान पे करना। अल्लाह हमारी नस्लों की हिफाजत फरमा। या अल्लाह उनको दीन की खिदमत के लिए चुन ले। या अल्लाह इनको इनको कुरान से जोड़ दे, हमारी अगली नस्लों को कुरान से जोड़ दे। या अल्लाह हमें तौफीक अता फरमा के हम अपनी जिम्मेदारियां अच्छे तरीके से पूरी कर सकें। आमीन या रब्बल आलमीन। सलाम अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व मा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।